Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I begin with the name of Almighty Allah, the most merciful, the most beneficent. Allah sahib baaj hari naal session jo nihayat meharban aahe as sabni matha jo khasul khas rahe mein karam kandar aahe asan ji soch khana dikat asan te meharban aahe asan ji har budda ke budhandar aahe asan jo paida kandar aahe asan jo khalkan haar aahe hame risk dene wala hai hame palne wala hai hame hamari parvarish karne wala hai aur hamari har dua mudda ko der ya saver der ya bader pura karne wala hai. अस्सलाम वालेकुम, हक मौजूद, नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, अलोहा एंड वेलकम टू क्लास नंबर 39 ऑफ बैच 1 ऑफ सिंधी लैंग्वेज लर्निंग कोर्स बाय सिंधी लैंग्वेज अथॉरिटी गवर्नमेंट ऑफ सिंध. दिस इज 5:03 PM इन पाकिस्तान, 5:33 PM इन इंडिया. अलोंग विद पाकिस्तान देयर आर सम अदर कंट्रीज एंड स्टेट्स इन आवर विसिनिटी जहां पर भी वही टाइम हुआ है. दिस इज 5:04 PM इन पाकिस्तान एज वेल एज इन उज़्बेकिस्तान. This is 4:04 PM in United Arab Emirates, 3:04 PM in Kingdom of Saudi Arabia, 12:04 PM in United Kingdom. This is 7:04 AM in the East Coast of the United States of America, 9:04 PM in Japan, 11:04 PM in Australia, and 1:04 AM for the next date, which is 24th February, yani 24th of February ho chuki hai. New Zealand, I'm talking about New Zealand, and it is a 1:04 AM there. So वहाँ के लोगों को तो हम गुड नाइट ही कहेंगे. एंड दोज़ हु आर वॉचिंग अस एंड लिसनिंग अस इन साउथ ईस्ट एशिया एंड मिडल ईस्ट एंड फार ईस्ट एंड मोस्ट ऑफ द पार्ट्स ऑफ एशिया सेंट्रल एशिया कुछ पार्ट्स को छोड़कर इन मेना अ वेरी वार्म गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ दोज. Those who are watching us in London and other parts of the United Kingdom, very late good morning or an early good afternoon to all of those. And those who are watching us in the East Coast of the United States of America, very early good morning to all of those. So welcome to this class, everyone. And let's jump to the slide number one, the opening slide of our class, which always indicates the date and the day and rest of the details, the initial details of the class. So this course is by Sindhi Language Authority Hyderabad, Sindhi Boli Jabaftar Idara Hyderabad, Muqtadir Sindhi Zuban Hyderabad. The name of the course is Sindhi Language Learning Course Online, Batch Number 1, Sindhi Boli Sikhya Course Online, Batch Number 1. This is me, Asif Kazi, signing in and welcoming you to this class number 39. And what do you call 39 in Sindhi? You will tell us. Who will tell me? वक्त का मुकाबला सख्त है. अब क्विकली टेल मी हु विल प्रोनाउंस. मोहम्मद हमजा साहब. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम मोहम्मद हमजा साहब, की है तबीयत सेहत तां जी? सर अस्सलाम वालेकुम सर, टाइम बस सर मैं ठीक है सर, तां बुधायो मैं बिल्कुल ठीक है हां जी. हमजा साहब बड़ी बुधायो ये साल खेला है सर. क्लास नंबर 39. वेरी गुड, क्लास नंबर 39 है. थोड़ा सा फिनिश कीजिए इसको, यह है उणे ताली है, उणे ताली है. बोलिए क्लास नंबर उणे ताली है. हाँ, उणे उणे फिर ताली है, उणे ताली, उणे ताली, उणे ताली है. क्लास नंबर उणे ताली है. थैंक यू वेरी मच मोहम्मद हमजा साहब. दिस इज क्लास नंबर 39, क्लास नंबर 39, क्लास नंबर उणे ताली है. हु एल्स विल री रीड दिस? द नंबर इन सिंधी, raise your hand if you are interested to read this. Who will read this? Who else will read this? What is written in this slide after class number? Asif Iqbal sir, can you try please? What is written there? Class number. Class number 39. Again, kahiye, dobara kahiye. 39. 39. 39. Boliye. 39. 39. 39. Thank you. And who will read the date in the red? There are red words written on the... No, sir, not you. Thank you. Thank you very much. I will... Thank you. I'll request someone else. I want the participation of the maximum audience, the maximum learners. So who will read the day and the date? Day and the date, who will read? What is the day and the date today? Assalam sir, Karim Bak. Walaikum Assalam, Karim Sahab. But raise hand, jo option nahi dua chahun mein, phone mein. हथ मथे करण जो ऑप्शन ईंदो आहे भाई, मूंखे एतिरो हलाइण नथो अचे मोबाइल, एतिरो ख़बर कोन थी. अच्छा ठीकु आहे, अकेडमिक साहिबु तव्हां ठीकु आहियो? अलाह जो करम साईं जी. अकेडमिक साहिबु, इहो डेट ऐं ॾींहुं पढ़ी ॿुधायो. जुमो 23 फेबरवरी 2024. वरी पढ़ो. ईसवी वरी पढ़ो.
जुमो 23 फरवरी 2024 ईस्वी। थैंक यू। जुमो 23 फरवरी 2024 ईस्वी। हु एल्स विल रीड दिस? हु एल्स इज गोइंग टू रीड दिस? हु एल्स इज गोइंग टू रीड दिस? Mavish Ajasava, would you be kind enough to read this, to help me reading this? Assalamu alaikum, sir. Well, sir, ma'am, kya hai theek hai? Alhamdulillah, sir, theek tawa kya hai? Ma theek hai, alhamdulillah. Ji, padhi batao ya date and the day. Sir, Jummo, 23 फरवरी 2024 ईस्वी। Very good. Jummo, 23 फरवरी 2024 ईस्वी। थैंक यू। दिस इज जुमो 23 फरवरी 2024 ईस्वी। अगर हम 23 कहेंगे तो भी सही है, लेकिन 23 ही कहेंगे तो दैट विल बी मोर एक्यूरेट, क्योंकि सिंधी में 23 की जगह पर 23वीं बोला जाता है। हर तारीख को पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, इस तरह से 29वीं, 30वीं। तो ये इज अ वे हाउ वी प्रोनाउंस, हाउ वी एड्रेस, हाउ वी टाइटल the date and the day, especially the date. So, 23 February is also correct, but more accurate will be 23 February. So, we begin with the name of Almighty Allah, and again, we begin with the begin with the name of Almighty Allah, the most merciful, aur hum sab par raham aur khas khas karam karne wali zaat. Allah tabarak taala ke paak aur barkat naam se shuru karte hain, aur usi paak aur barkat naam ko sarahne ke liye hum sahara lete hain rozana. शाब्द लतीफ पिटाई के कलाम का, द पोएट्री ऑफ शाब्द लतीफ पिटाई, हु सेज अवल अल्लाह अलीम, आला आलम जो धनी, कादिर पहदी कुदरत सी, कायम आहे कदीम, वाली वाहिद वहदहु, राजिक रब रहीम, सो सारा सचो धनी, चई हमद हकीम, करे पाण करीम, जोड़ों जोड़ जहान जी, करे पाण करीम, जोड़ों जोड़ जहान जी। सो उसी अव्वल अल्लाह के नाम से नाम शुरू करते हैं कि जो अलीम भी है और आलम का मालिक भी है, धनी भी है। तो बिफोर गोइंग टू वर्ड ऑफ द डे, हु विल टेल मी व्हाट वाज द ओवरऑल स्केच ऑफ यस्टरडेज सेशन, ऑफ यस्टरडेज क्लास? व्हाट डिड वी डू इन यस्टरडेज क्लास? कल की क्लास में से छा गए उसे, कल की क्लास में हमने क्या किया था? हु विल गाइड मी क्विकली? यू हैव टू रेज योर हैंड एंड आई विल रिक्वेस्ट यू टू प्लीज गाइड मी रिगार्डिंग यस्टरडेज क्लास। व्हाट वाज द एजेंडा ऑफ यस्टरडेज क्लास? और if we want to recap yesterday's class, how will you be kind enough to recap yesterday's class? What did we do? Fazila Qasim Sahiba, would you please help us recapping yesterday's class? Fazila Sahiba? Yes, sir. Ji, taaki aayo. Sir, alhamdulillah. Ji, Fazila Sahiba, budhain dao to kal acha ka session, kal ke class mein. जी सर, कल वर्ड ऑफ द डे हुयो पोन कापो, सेंटेंस ऑफ द डे आयो ना कापो, जिन कल मदर लैंग्वेज जे हिसाब हवाले सा जका स्पीच कई ना उन जो स्कोर हुयो न कापो। आई जी जदवल हुई, केडी जदवल हुई? केडी जदवल? आई जी जदवल उन जो छाके से छाके मस्क कई मश्क कई था जी, मश्क कई न सर, आए जी जदोल जी पहरो मरहल होयो जी, पहरो मरहल के से उनको पूछा के से वरी देर में कुछ लग जा होयो केड़ा लग जाया कल बॉडी पार्ट्स क्लास में होयो कहां कल? जी सर, पर कुछ कम हुए कोई ओके प्रॉपर्ली ना हुए पर। थैंक यू वेरी मच फजीला साहब, हु विल टेल मी प्रॉपर्ली? खुद ही इन्होंने कहा कि वो प्रॉपर्ली नहीं थी। हु वाज देयर प्रॉपर्ली इन द क्लास एंड कैन स्केच द क्लास? कि हाउ, व्हाट डिड वी डू इन यस्टरडेस क्लास? एनीबॉडी अपार्ट फ्रॉम हमजा साहब? हमजा साहब इज देयर ऑन होल्ड, बट एनीबॉडी हु हैजंट पार्टिसिपेटेड येट, आई विल अप्रिशिएट कि अगर कोई ऐसा पार्टिसिपेंट आए कि जिन्होंने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया वो मुझे बताए, नहीं तो फिर मैं हमदा साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो तशरीफ लाए। हमदा साहब आप बता दें, मोहम्मद हमदा साहब। सर, कल हमने अपने जो रेगुलर हमारे सेगमेंट्स होते हैं
वर्ड ऑफ द डे और सेंटेंस ऑफ द डे का वो किया था। देन उसके बाद हमने जो स्पीच में जो पार्टिसिपेशन पार्टिसिपेट जिन लोगों ने किया था उनके मार्क्स जो है वो डिस्कस किए थे और उनको अप्रिशिएट किया गया था। देन उसके बाद सर हमने अपनी आईजी जदवल जो है उसका उसका पहला मरहला किया था जिसमें हम सरसरी सी मश्क करते हैं पढ़ने की। देन उसके बाद सर हमने कुछ बॉडी पार्ट्स के नाम सीखे थे। ओके अंदाजन कितने बॉडी पार्ट्स के नाम हमने सीखे थे कल? सर 7-8 थे आई थिंक। 7-8 के करीब। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। तो दिस वाज द स्केच ऑफ यस्टरडेज क्लास एंड एज फार एज वर्ड ऑफ द डे इज कंसर्न, आज जो लव्स इज कंसर्न, व्हाट वाज द वर्ड ऑफ द डे यस्टरडे? हु विल टेल मी? इज देयर एनीबॉडी टू टेल मी व्हाट वाज वर्ड ऑफ द डे यस्टरडे? Who will tell me what was the word of the day yesterday? Aisha Khan will tell me. Who has just joined? Aisha Khan will tell us. Assalamu alaikum sir. Walaikum salam Aisha Khan sahab. Taaki aayo. Sir, maa se uthi aaye ta maa ki aayo. Maa theek hai bilkul. Ji Aisha Khan sahab, kal kedo lafz ho jeko asa sikhyo se word of the day? Sir, daho. Daho. Daho ya daho? डाहो डाहो। मैं अगर डाहो कहूं तो आप कहेंगे सही है? मैं दो अल्फाज कह रहा हूं, आप बताइए उनमें से सही कौन सा है। एक है डाहो, एक है डाहो, दोनों में सही कौन सा है? फर्स्ट वन या सेकंड डाहो वन? फर्स्ट वन या सेकंड वन? फर्स्ट वन इज, लिसन टू मी केयरफुली, फर्स्ट वन इज डाहो, सेकंड वन इज डाहो। व्हिच इज द करेक्ट वन? फर्स्ट वन फर्स्ट वन। फर्स्ट वन ट्राई टू से लाइक फर्स्ट वन। Say it again. डाहो डाहो। ओके, इसका मतलब क्या है? जहीन या इंटेलिजेंट, ये हम इस्तेमाल करेंगे मुजक्कर अगर वाहिद होगा और अगर बोनस वाइड हो तो तो डाही। डाही। थैंक यू। आशा खान ने बताया कि डाहो कहेंगे अगर सिंगुलर मैस्कुलाइन हो उसके लिए डाहो इस्तेमाल करेंगे, फिर अक्लमंद या जहीन के लिए। और अगर फेमिनाइन सिंगुलर है तो उसके लिए डा ही इस्तेमाल करेंगे। और अगर मैस्कुलाइन प्लूरल हो उसके लिए क्या इस्तेमाल होगा? विल टेल मी द थर्ड शेप ऑफ दिस वर्ड वी लर्न यस्टरडे। अगर प्लूरल में हो मैस्कुलाइन अकलमंद या जहीन तो उसको क्या कहा जाएगा? फैजल साहब, फैजल साहब विल यू टेल मी प्लीज। सर जी, अगर प्लूरल में हो बहुत सारे जहीन लोग और मैस्कुलाइन हो तो आप क्या कहेंगे? जी लड़ल में मस्किन दाहा। हाँ, ओके, थैंक यू। और अगर हुल टेल मी कि अगर फेमिनाइन बहुत सारी जहीन खवातीन हो या तालबात हो तो हम क्या कहेंगे? इनकी क्या लफ्ज इस्तेमाल करेंगे? एक हो गया डाहा, एक हो गया डाहो, दूसरा हो गया डाही, तीसरा हो गया डाहा, तो चौथा क्या होगा? अगर फेमिनाइन में बहुत सारी खवातीन जहीन हैं तो फजीला साहब। सर डाहियूं। डाहियूं। थैंक यू। डाहियूं। डाहियूं डो के दस शाबलती पिटाई। तो आज का लफ्ज क्या है, वर्ड ऑफ द डे क्या है? हम नीचे से ऊपर जाने के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं? किसी एक मंजिल से दूसरी मंजिल तक जाने के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं? एक ऐसी चीज के जो आप रोजाना इस्तेमाल करते हैं, नीचे से ऊपर जाने के लिए, पहली से दूसरी मंजिल पर, दूसरे से तीसरी मंजिल पर जाने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? कैनिमिक्सा कैनिमिक्सा साहब, वी आर लिस्निंग यू। नहीं डाकण ना वो तो इहो त ईअं था चओ त मां उर्दू में थो पुछां तव्हां अॻ में पोइ तव्हां चए पढ़ायो मुंहिंजी जाइज़ नहीं, आप आकर पढ़ाए मेरी जगह पर, आप बता दें। मैं पूछ रहा हूँ कि उर्दू में इसको क्या बोलते हैं। मैं एक चीज को आहिस्ता आहिस्ता पहले उसका पहला रेपर हटा रहा हूँ, फिर दूसरा रेपर हटा रहा हूँ, फिर तीसरा अच्छा रेपर हटा रहा हूँ। आप उसको जल्दी से फाड़ के आप कह ये लें डाकर। थैंक यू वेरी मच सर। आई एम आस्किंग इन उर्दू, आई एम आस्किंग इन उर्दू दैट व्हाट डू वी कॉल अ वर्ड व्हिच इज यूज्ड, व्हाट डू वी कॉल एन आर्टिकल व्हिच इज यूज्ड फॉर क्लाइंबिंग फ्रॉम फ्लोर वन टू फ्लोर टू, फ्लोर टू टू फ्लोर थ्री, व्हाट इज दैट वर्ड? आई एम नॉट आस्किंग यू दैट यू टेल मी इन सिंधी। इफ यू आर इंटेलिजेंट एनफ यू नीड नॉट टू टेक दिस क्लास सर। थैंक यू वेरी मच।
आई एम आस्किंग यू इन उर्दू, आई एम देयर टू टेल यू इन सिंधी व्हाट डू यू कॉल इट। हर चीज को तह दर तह खोलते हैं ना, आहिस्ता आहिस्ता खोलते हैं। मैं स्लाइड पर क्यों खड़ा हूँ, आ जाऊँ स्लाइड पर डायरेक्ट, इसलिए कि मैं पूछ रहा हूँ, पहले आपसे पूछ रहा हूँ कि कोई वो चीज आपके जहन में आ रही है नहीं आ रही। डोंट जंप टू द फाइनल स्टेज एट वंस। मैं पूछ रहा हूँ कि उसको उर्दू में क्या बोला जाता है, तो ट्राई टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन। और यही चीज होती है जब आप असेसमेंट टेस्ट में जल्दबाजी करते हैं, सवाल समझते नहीं है। अच्छा, हमारी कौम की, साउथ एशियंस की ये एक एक अलमिया है हमारे साथ, आधी बात समझते हैं, समझते आधी बात सुनते हैं, समझते उससे भी आधी है, और ये 10 गुना करते हैं। सुनते हैं आधी बात, ये पूरी बात भी नहीं सुनते, फिर समझते उसका भी आधा है और रिएक्ट करते हैं 10 गुना। डोंट डू लाइक दिस सर। सो when I'm asking in Urdu, you have to tell me in Urdu. Then I'll have to ask, और मैं जब मैं पूछता हूँ कि उनसे पूछ रहा हूँ जो सिंधी एज अ सेकेंड लैंग्वेज सीख रहे, उनको कोई आइडिया है, दूसरा सवाल मेरा ये होता कि उनको कोई आइडिया है कि उस सीढ़ी को सिंधी में क्या क्या कहा जाता है, उनसे पूछता, हो सकता है कोई आइडिया आ जाता, आसपास सिंधी बोली जाती है। तो आपने दो स्टेप्स को एक साथ भी अलग से कर लिया, क्लास क्लास के टेम्पो को अलग से आपने डाउन कर लिया। आई एम आस्किंग इन उर्दू, so this is CD, what should I tell you now? Karim Sahab has taught you, this is Dakan, Dakan is stairs, Dakan is stairs. ये दो इसमें shapes क्यों हैं? Ladder के लिए भी, ladder यानी जो लकड़ी के जीने बने हुए होते हैं, उसको उसके लिए भी Dakan इस्तेमाल होता है, ठीक है, ladder के लिए। English में दो अल्फाज हैं उसके लिए, English में अलग अलग अल्फाज हैं। Stairs कहा जाता है आम जो सीढ़ी को, और जो लेडर है जो पेंट के लिए इस्तेमाल होती है, जो तामीरात के लिए इस्तेमाल होती है, उसको लेडर कहा जाता है। स्नैक एंड लेडर्स मशहूर गेम है जो आप भी खेलते हैं, हमने भी खेली है, राइट। तो दैट दीज बोथ वर्ड्स आर कॉल्ड, जैसे उर्दू में भी दोनों के लिए सीढ़ी इस्तेमाल होता है, सिंधी में उसको इस्तेमाल किया जाता है दाकर्ण से। अगेन दिस डिफिकल्ट योर एनिमी लेटर व्हिच इज डिफिकल्ट इन प्रोनाउंसिएशन फॉर यू, डाकण डाकण। वैसे तो नून पर खत्म होता है मसदर, बहुत सारे तकरीबन सारे मसदर जितने भी हैं, अचण वंजण लिखण पढ़ण उथण भजण ड्रोड़ण डिसण बुधण सुनना बोलना, ये सारे मसदर के तौर पर यानी इस्तेमाल होने वाले जितने भी अल्फाज हैं, जितने मसदर हैं, जितने मसादर हैं, वो नून पर खत्म होते हैं, यानी किसी काम को करना, टू डू एनीथिंग। लेकिन ये इस्म है, दिस नाउन, नाउन मीन्स द नेम ऑफ एनीथिंग, किसी भी चीज का नाम, चाहे इंसान का नाम हो, किसी चीज का नाम हो, किसी आर्टिकल, किसी ऑब्जेक्ट का नाम हो, किसी कमोडिटी का नाम हो, दैट इज कॉल्ड नाउन, द फर्स्ट पार्ट ऑफ द स्पीच। लेकिन यहाँ पर इस नाउन का शेप ऐसा है, कुछ नाउन ऐसे हैं कि जो नाउन पर खत्म होते हैं, तो इसको मसदर ना समझा जाए। दिस इज नाउन, दिस इज अ नाउन व्हिच इज यूज्ड फॉर द आर्टिकल, व्हिच इज यूज्ड फॉर द ऑब्जेक्ट with these stairs moving you, those can help to move you from one floor to another floor or to climb from one stage to another stage, right? That is called dakarne, chahe wo 3 zine ho, 2 zine ho ya 200 zine ho ya 2000 zine ho, to ye dakarne hi kehlati hai. Dal alif zabr da kaf zabr ka noon zerne dakarne dakarne dal alif zabr da kaf zabr ka noon zerne, ये जेर नहीं आई यहाँ पर, दी नहीं है, लेकिन यहाँ पर जेर है। डाकर्ण मीन सीढ़ी, स्टेयर्स, डाकर्ण, वी विल राइट दिस वे, डी डबल ए शोज अलिफ, ए आता तो ये सिर्फ जबर को शो करता, के ए डबल एन शोज ऋण, डाकर्ण डाकर्ण, राइट, दिस इज डाकर्ण। और इसका प्लूरल अगर हम करें तो क्या होगा, एनी गेसेस, इसका प्लूरल क्या हो सकता है, एनीबडी, भले उनमें से हों कि जिनकी मादरी जबान सिंधी है, कोई मसला नहीं, इफ यू इफ यू कैन गाइड अस, व्हाट कैन बी द प्लूरल ऑफ डाकर्ण, रिजवान खान साहब, कैन यू गेस, जने घणियों डाकर्ण जा जो घणी शयूं हुजनि त पुछा अचे थी, डाकर्ण सर, डाकर्ण चवां थो न, उन जमा छा थींदो, उन जमा छा थींदो, नदीम साहब, नदीम साहब जी सर, नदीम साहब
जी सर, सलाम। वालेकुम सलाम। तार इंटरनेट जो लगे तो बड़ो मसलो है, चकना तो करे हम जुमलो पूरो न सोचे। जी जी बुधायो जी वो अला करे वो एकड़ो लफ्ज बुद्धि से कोई एकड़ो लफ्ज आप बुधायो चाहे था बुधायो चाहे चाहे डाकन के जो ने जमा के सॉरी डाक डाकनियम। डाकणियों डाक थैंक यू वेरी मच डाकनियम। डू थैंक यू सर, थैंक यू सर। सो दिस इज द प्लूरल ऑफ स्टेयर्स, अगर ज्यादा स्टेयर्स हो तो उनको कहा जाता है डाकणियों। एडियो डाकणियों केर चढ़ो, इतनी सारी सीढ़ियां कौन चढ़ेगा, सीढ़ी सीढ़ियां सीढ़ियां जो है वो जमा है ठीक है। डाकर्ण अपने जौहर में मुअन्नस है, नून पर जेर है मुअन्नस है डाकर्ण। और आपको पता है कि वही जो ड्रेल है ड्रेलून ठीक है, इस तरह से उसी जौहर के मुताबिक उसी फॉर्मूला के मुताबिक इसकी जमा बनेगी डाकर्ण्यू। डाल डा काफ जब रख कर नून जेर ऋण ये वा नून गुना पेश यूं, दिस इज नून गुना डाकर्ण्यू डाकर्ण्यू डाकर्ण्यू। डाल डा काफ जब रख कर नून जेर ऋण ये वा नून गुना पेश यूं डाकर्ण्यू। डाकर्ण्यू मीन सीढ़ियां स्टेयर्स डाकर्ण्यू राइट। सो सिंगुलर सीढ़ी इज कॉल्ड डाकर्ण एंड प्लूरल सीढ़ियां इज कॉल्ड डाकर्ण्यू। Understand any questions about this? Any questions about these both words? This was word of the day today. And what was the sentence of the day yesterday? Who will remind me? Who will recall? Who will recap? Who is there to help me? I keep on requesting you, but there are a few hands which are being raised. I don't know why are you shy about this. I don't want to repeat the names. I need new names. I need new voices who haven't participated till yet. Tell me, what was the sentence of the day yesterday? Shaji Sarat Sahiba, would you please help us? What was telling us, sharing with us that what was the sentence of the day yesterday? Assalam sir, Walim Salam, ma'am. Allah Yeah, ki hai that. sir, Alhamdulillah, thank you. Theek hai ho? Allah ki hai sir, जी alhamdulillah शांति साहब sir, असल में कल सिग्नल इशू की वजह से मैंने क्लास ज्वाइन नहीं की थी सर, मेरे पास सेंटेंस ऑफ द डे और वर्ड ऑफ द डे दोनों नहीं है ओके नो प्रॉब्लम। चलो जनाब हु विल टेल मी हु विल शेयर विद अस दैट व्हाट वाज द सेंटेंस ऑफ द डे यस्टरडे। हु विल टेल अस, हु एल्स विल टेल अस, हु एल्स विल टेल अस। क्या सबने क्लास अटेंड नहीं की थी कल? मोहम्मद हमजा साहब यू टेल अस। Faiza, you tell me. Faiza, sir, you tell me. सर, कल जो जुमलो यो हिता हैदराबाद केतरी परे आहे। अच्छा, और अगर हैदराबाद की जगह पर कोई ऐसा शहर हो, कोई ऐसी जगह हो जो मुजक्कर हो अपने जौहर में, तो हम क्या कहेंगे? असन चवना से हिता सखर केत्रो परे आहे। ओके, केतरो और केतरी ये फर्क आ जाएगा, राइट? थैंक यू वेरी मच। तो आज का जुमला क्या है? आज का जुमला सेंटेंस ऑफ द डे है, आप किसी के साथ कमिट करते हैं कि फला कॉन्ट्रैक्ट फला जगह होगा, मैं पार्टी को बुलवा लूंगा, आप तशरीफ लाइएगा और हम यहाँ पर बैठ के एग्रीमेंट साइन करेंगे। आप 4:30 बजे तशरीफ लाइएगा, लेकिन देर में देर आप 5 बजे आइएगा, मैं 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करूंगा, मैं 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करूंगा राइट। इसमें दो चीजें हाईलाइटेड हैं, मैं और माँ और कंदुस। इसका तर्जुमा होगा जो अंग्रेजी में यूं होगा, आई विल वेट फॉर यू टिल 5 o'clock। माँ तुझो 5 लगे ताई इंतजार कंदुस, मैं माँ तुम्हारा तुझो 5 लगे ताई 5 बजे तक इंतजार इंतजार कंदुस करूंगा। माँ तुझो 5 लगे सो वी विल टॉकिंग अबाउट, मैं 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करूंगा, माँ 5 लगे तक तुम जो इंतजार करो। एंड आई वॉज टेलिंग यू अबाउट द फॉर्मेशन ऑफ दिस सेंटेंस राइट। माँ मीन्स मैं, मीम अलिफ जबर माँ, तुम जो इसमें दोनों नून गुना है
ते नून गुन्ना पेश्तो हे नून गुन्ना जेर हे जीम वा जबरजो तुह जो मा तुह जो मैं तुम्हारा पंजे पीम पे नून जबरपन जीम ये नून गुन्ना जेर जेर नहीं आएगी इसमें जबर आएगी पंजे ये जेर गलती से है लेट्स करेक्ट इट राइट अवे तो ये हो जाएगा यहाँ पर पंजे तो पे नून जबरपन जे ये नून गुना जबर जे लगे लगे ताई लगे में भी लाम पर आएगी जबर लेट्स करेक्ट इट राइट अवे बाद में भूल न जाओ और ये जो है वो ये होगा लाम जबर ल ये लगे ताई ते अलिफ जबर ता हमजा ये नून गुन्ना जेर ई दिस इज ताई नॉट ताइन राइट ताई ताई यानी तक ते अलिफ जबर ता हमजा ये नून गुन्ना जेर ई इंतजार इंतजार अलिफ नून जेर इन ते जेर ते जा में भी ये जबर आएगी राइट दिस इज जबर इंतजार जुए अलिफ जबर जवा रे पे शुरू इंतजार मातुन जो नाए लगे मातुन जो पंजे लगे ताई इंतजार दिस इज इंतजार कंदुस काफ नून जबर कन दिस इज नून गुन्ना काफ नून गुन्ना जबर कन दाल पेश दो सीन रेस कंदुस राइट कंदुस यानी करूंगा मैं 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करूंगा मां मां तुझो पंजे लगे ताई इंतजार कंदुस मां तुझो पंजे लगे ताई इंतजार कंदुस मैं 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करूंगा यानी बोलने वाला सिंगुलर है और जिससे बात कर रहा है वो भी सिंगुलर सिंगुलर भी है और उससे बेतकल्लुफी भी है वो कोई बुजुर्ग नहीं है तो उससे आप करके मुखातिब हो माँ तुझो पंजे लगे ताई इंतजार करूँ मैं तुम्हारा 5 बजे तक इंतजार करूंगा नीचे उर्दू में तर्जुमा पढ़ेंगे तो आपको उस जुमले की साख समझ में आ जाएगी कि एक सिंगुलर जो है वो मुखातिब है यानी एक वाहिद मुखातिब है वाहिद से और बेतकल्लुफी है उसके साथ तुम का रिश्ता है उसका मैं 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करूंगा आई विल वेट फॉर यू टिल 5 o'clock माँ तुझो पंजे लगे ताई इंतजार करूँ राइट क्लियर शुड वी मूव टू द सेकंड शेप ऑफ द सेंटेंस दूसरी शेप में ये जुमला हो सकता है कि आप जिससे मुखातिब हैं वो जमा में है या आपसे बड़े हैं या आपसे बड़े हैं काबिल तौकीर हैं आपका रिश्ता है आपका उनके साथ या वो जमा की सूरत में है या वो जमा में है प्लूरल में है तो आप कहेंगे उर्दू में मैं 5 बजे तक आपका इंतजार करूँ मैं 5 बजे तक आपका इंतजार करूंगा माँ माँ तो वही रहेगा क्योंकि वो सिंगुलर है ठीक है तम्हा जो तुंजो की जगह पर यहां पर तुंजो था ये आ गया तम्हाजो तभाजो तब हाँ जो या अब हाँ जो आपको पता है अब हाँ और तो हाँ एक ही चीज है ठीक है तेज ब्रत वाजिर वे हे अलिफ नून गुना जबर हाँ तब हाँ या अब हाँ भी ऐसे होगा अलिफ जबर अ वाजिर वे हे अलिफ नून गुना जबर हाँ अब हाँ माँ अब हाँ या माँ तब हाँ जो पंजे लगे था इंतजार कंदुस वही कंदुस आएगा कंदुस इसमें भी है कंदुस इसमें भी है क्योंकि ये लागू होता है इसके साथ इस जमीर के साथ लागू होता है जो बोलने वाला है जो तखातुब करने वाला है जो मुखातिब है जेको गलाए तो माँ सा कंदुस लागू होते पे माँ तो हाँ जो पंजे लगे था इंतजार कंदुस मैं 5 बजे तक आपका इंतजार करूंगा ये शेप टू में क्या है बोलने वाला सिंगुलर है लेकिन जिससे मुखातिब है वो प्लूरल हो सकते हैं दो भी हो सकते हैं 200 भी हो सकते हैं 2000 भी हो सकते हैं या वो भले सिंगुलर हो लेकिन काबिल एहतराम हो बड़े होंगे बुजुर्ग होंगे वालिद होंगे चचा होंगे मामू होंगे तो उनसे मुखातिब होते हुए ये कहा जाता है कि मैं तवां जो पंजे लगे ताई इंतजार करूं मां तवां जो पंजे लगे ताई इंतजार करूं दिस इज शेप टू ऑफ द सेम सेंटेंस नाउ शेप थ्री ऑफ द सेम सेंटेंस उसमें क्या है कि बोलने वाले बहुत सारे हैं और जिनसे तखातुब है वो सिंगुलर है सिंगुलर भी और छोटा है या जिससे बेतकल्लुफी है वो है तो यहां पर दोनों सूरतों में माँ आ रहा था पहली शेप में भी दूसरी में भी तीसरी शेप में आएगा असा अब बोलने वाले कह रहे हैं असा ठीक है असी या असा एक ही चीज है और हाउ टू हेज दिस असा अलिफ जबर सीन अलिफ नून गुना जबर सा असा अलिफ जबर सीन अलिफ नून गुना जबर सा अगर असी होगा तो सीन पर जेर आ जाएगी और अलिफ की जगह पर ये आ जाएगी वो हो जाएगा अलिफ जबर सीन ये नून गुना जेर सी असी
दोनों की मीनिंग सेम ही है, ठीक है। और आखिरी इसका जो लाहका हो जाएगा जुमले का, वो हो जाएगा कंदा सिंह, असा के साथ लागू हो जाएगा कंदा सिंह करेंगे हम 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार कर। मुखातिब सिंगुलर है और बेतकल्लुफी उसके साथ, असा तुंजो जो पहली शेप थी, दूसरे से की पहली शेप माँ तुंजो, तो इसमें है असा तुंजो पंजे लगे था इंतजार कंदा सिंह, दिस इज नून गुना अगेन, ठीक है। कंदा सिंह काफ नून गुना जबर कन दा, इसमें पेश नहीं आएगा, इसमें गलती से पेश दिया गया है, इसमें इसमें आएगी जबर, ठीक है, तो ये गलती से दी गई है, इसमें भी आएगी जबर, तो लेट्स करेक्ट इट राइट अवे ताकि कोई कन्फ्यूजन इसमें ना रहे, राइट। हम इसका तीसरा शेप पढ़ रहे हैं और उसमें होगा कंदासी, वी आर हिजेंग कंदासी, काफ नून गुना जबर कन दाल अलिफ जबर दा सी सीन ये नून गुना जेर सी कंदासी असा तो जो पंजे लगे था इंतजार कंदासी, हम तुम्हारा 5 बजे तक इंतजार करेंगे, असा तुझे पंजे लगे था इंतजार कंदासी, असा तो जो पंजे लगे था इंतजार कंदासी, हम 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करेंगे, वी विल वेट फॉर यू टिल 5 o'clock। मुखातब होने वाले बहुत सारे, जिनसे जिनसे तखातब है वो सिंगुलर और बेतकल्लुफ, यानी छोटा है, बेटा है, बच्चा है, स्टूडेंट है, शागिर्द है, आप उससे मुखातिब हैं और आप उनसे तुम करके मुखातिब हैं, हम 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करेंगे, आने वाला एक है और छोटा है, राइट, या उससे बेतकल्लुफी है या हम उम्र भी हो सकता है। अब इसकी चौथी शेप, बोले वाले बहुत सारे हैं और जिनसे तखातिब है वो भी बहुत सारे, या बहुत सारे हैं या काबिल एहतराम है, एक शख्स हो सकते हैं लेकिन बुजुर्ग हो सकते हैं, तो बोलने वाले बहुत सारे कहेंगे असा तवा जो, यहाँ पर क्या था असा तुंजो, तो ये हो जाएगा जवाब में असा तवा जो पंजे लगे ताई इंतजार कंदासी, असा तवा जो पंजे लगे ताई इंतजार कंदासी, ये सारा सेम चल रहा है, जो पंजे लगे ताई इंतजार, ये सेम चल रहा है। शुरू क्या हो रहा है, शुरू वाले, शुरू वाला आखिरी लफ्ज, ये साबिका लफ्ज, लाहका लफ्ज और उससे जो वाबस्ता असा के साथ जो वाबस्ता है, असा तुंजो असा तवाजो, मा तुंजो मा तवाजो, कंदासी कंदुस, अगर जमा है तो कहने वाला जमा है तो कंदासी, अगर कहने वाला वायद है तो कंदुस, ठीक है। तो यहाँ पर चौथी शेप हो जाएगी असा तवा जो, असा बोलने वाले बहुत सारे, तवा जो जिनसे मुखातिब है वो या तो बहुत सारे हैं या तो काबिल एहतराम, असा तवा जो हम आपका पंजे लगे ताई इंतजार कंदासी, यानी 5 बजे तक इंतजार करेंगे, कंदासी कोई हिजे काफ नून, काफ नून घोना जबर कन दाल अलिफ जबर दा सी सीन ये नून जेर सी कंदासी, असा तवाजो पंजे लगे ताई इंतजार कंदासी। तो लेट्स रिकैप के चार शेप्स के क्या हुए, माँ तुंजो पंजे लगे ताई इंतजार कंदुस, मैं 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करूँ, माँ तवाजो पंजे लगे ताई इंतजार कंदुस जिनसे तखातुब है वो जमा है बहुत सारे प्लूरल है या काबिल एहतराम है, माँ तवाजो पंजे लगे ताई इंतजार कंदुस, मैं 5 बजे तक आपका इंतजार करूंगा, बोले वाले बहुत सारे हो गए, तखातुब जिनसे है वो सिंगुलर और बेतकल्लुफी है उनके साथ बोलने वालों की, असा तुझे पंजे लगे ताई इंतजार कंदासी, हम 5 बजे तक तुम्हारा इंतजार करेंगे, और बोलने वाले बहुत सारे हैं और जिनसे तखातुब है वो बहुत सारे हैं या फिर वो बुजुर्ग हैं जिनसे तखातुब, असा तवा जो पंजे लगे ताई इंतजार कंदासी, हम आपका 5 बजे तक इंतजार करेंगे, हम 5 बजे तक आपका इंतजार करेंगे, वी विल वेट फॉर यू टिल 5 o'clock। एनी क्वेश्चंस, एनी कन्फ्यूजन्स, कोई कन्फ्यूजन, कोई क्वेश्चन इस बारे में, यू कैन आस्क। जी जनाब, एनी क्वेश्चंस, एनी कन्फ्यूजन्स रिगार्डिंग दैट वर्ड ऑफ द डे एंड सेंटेंस ऑफ द डे, इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क प्लीज। If you have any questions, you can ask. के अगर कोई सवाल आते हो तो you can ask. So this was sentence of the day. Sentence of the day के बारे में अगर कोई सवाल आते हो तो you can raise your hand and you can ask questions. Otherwise, we are moving to our next segment, and that is the phonetic and written tables of Sindhi alphabets. सिंधी आयोटाजी पट्टी कक, सिंधी हरूफ तहजी की सौतियाती और तहरीरी जदवलें, कहाँ तक पहुँचे थे इसमें हम कक में कहाँ तक पहुँचे थे, सिंधी आयोटाजी पट्टी कक में कहाँ तक पहुँचे थे, व्हाट वाज द पड़ाव, व्हाट वाज द करंट पड़ाव, कल से हम किस पड़ाव पर हैं और उस पड़ाव के किस मरहले पर हैं, असा कहड़े थाके ते पहुँचा हुआ से सिंधी आयोटाजी पट्टी में, आसिफ इकबाल साहब।
जी सर, कल जी सर सर, दसवें जदूल पे थे, जदूल नहीं है ए सर, जी जदवल, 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 ए जी जदवल, ए नहीं है सर, ए की तो पहले कर चुके हैं, ए ए की जदवल तो हमने पिछले हफ्ते की थी सर, अभी कौन सी जदवल कर रहे हैं? अलिफ सर ए की ए जदवल हम कर चुके थे जी जी सर, अभी कौन सी जदवल कर रहे हैं? सर नंबर 10 है ये, नंबर 10 कौन सी है सर? अलीफ ये जबर क्या होगा अलिफ ए जदवल? आए, आए, आए की जदवल, आई आए, इन दोनों में आई डिफरेंशिएट जी करना है सर, ए और आए में डिफरेंशिएट करना है, ए जब होता है तो अलिफ सर, ये ए होता है, और आए जब होता है अलिफ ये जबर आए होता है, दोनों में फर्क होता है, जैसे गायब, गायब लफ्ज है ना मिसाल के तौर पर, या आ, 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 ऐसे बहुत सारे अल्फाज हैं जो जैसे कैद, तो उसमें कैद नहीं होता, अगर कोई कैद किया है, ऐब, ये आयन, ये इस चार्ट से ताल्लुक रखता है, जैसे जैसे शायर, कोई ये नहीं कि अगर शेर पर जा रहा हूं, इसी तरह से इस इन दोनों फर्क है, पैदा फला पैदा हुआ गलत हो जाएगा, हो जाए होता है ना, पेप्सी, पेप्सी और पेप्सी में फर्क जो होता है ना, तो ये फर्क होता है थोड़ा सा, के अलिफ ये ए में और अलिफ ये जबर आए में फर्क होता है। थैंक यू वेरी मच, दिस इज 10th जदवल, जी सर, और उसकी हु विल टेल मी, हु एल्स विल टेल मी दैट व्हाट वाज द स्टेज ऑफ दैट जदवल व्हिच वी डिड यस्टरडे, कि हमने कल इसका कौन सा हिस्सा किया था, कल हमने इस जदवल का कौन सा हिस्सा किया था, हु विल टेल मी, हु एल्स विल टेल मी, मोहम्मद जलील साहब, कैन यू प्लीज हेल्प मी? यस सर, सर हमने इसका पार्ट 1 किया था जिसमें जो आयोटा की जो शुरू जो अल्फाबेट्स की पट्टी थी वो हमने हिस्सा अव्वल किया इसका, ये 10th जदवल का अच्छा, अल्फाबेट की जिसमें सारे पट्टी, अल्फाबेट्स को हमने पढ़ा था। ओके, तो अब क्या करेंगे हम? अब अल्फाज इसके बनाएंगे। अल्फाज बना दें, आज बना लें, ठीक तो आप उसको लिखेंगे भी, फिर आप भेजेंगे भी, तो बना लें आज अल्फाज, जी सर, ओके सर, थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया। Who will tell me, क्या करेंगे आज हम? Who else will tell me, क्या करेंगे आज? कौन सा इसका मरहला करने वाले हैं? ये जो 10वां चार्ट है, इसका कौन सा मरहला करना करने वाले हैं? क्विकली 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 शार्पन योर माइंड्स, शार्पन योर माइंड्स सो दैट वी मे डू अ लॉट ऑफ वर्क इन विद इन विद इन विद इन नो टाइम। मोहम्मद हमजा साहब, सर आज हम इसका सेकंड मरहला करेंगे ओके, जिसमें हम एक एक वर्ड को जो है वो इन डेप्थ देखते हैं और उसकी प्रैक्टिस करते हैं, और उससे बनने वाले पॉसिबल वर्ड्स जो हैं वो हम जो है वो साथ साथ देखते चलते हैं। ओके, ठीक है, थैंक यू वेरी मच। हु विल टेल मी के इसके बाद, या ये हु विल टेल मी कि कक में, सिंधी आर्टा की पट्टी में कुल कितने चार्ट्स हैं, कुल कितनी पट्टियां हैं, कि जिनमें से हम ये 10वीं कर रहे हैं, हु विल टेल मी, ताकि हमें अंदाजा हो सके कि 10 के बाद फिर और कितनी करनी है। हु विल टेल मी, ये दो चार लोगों ने पूरे क्लास का बेड़ा क्यों उठाया हुआ है, ये नई आवाजें क्यों नहीं आ रही हैं, और वो नए लोग क्यों नहीं बता रहे हैं, जो आवाजें कम कम गूंजती हैं वो क्यों नहीं बता रहे? अफरोज साहब, कक्के में घनी पट्टियों, अफरोज साहब, हरी अब, क्विकली क्विकली क्विकली, आई कांट वेट, आई हैव आई एम ऑलरेडी गेटिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, बट आई डोंट वांट टू लिसन जी रिपीटेड वॉइस। वालेकुम सलाम, सर, 10 पट्टियों कुल कुल घनी पट्टियों कक में, सर, 10 पट्टियों यानी ऐसा ये जो आखिरी था क्यों? तो जी सर, सुभाने छा करना, सुभाने कौमी तरान हो जाएंगे बस, खत्म क्यों? अज जगन डेथ थी तो कुल सुभाने छा करना, सुभाने छा करना से अज जगन डेही मां सर पूरी तो करें, सुभाने छा करना से तो तां के कहीं बुधायो तो 10 पट्टियों कहीं खां पुछो, कहीं सामो स्क्रीन ते 10 अंशो स्क्रीन ते जेका शइ हुजे तो उहा मां तव्हां खां छो पुछां मूं ना, समझो तां पुछो था स्क्रीन ते केतिरियूं पट्टियूं आहिनि, वो तो मूंखे बि मूं नज़र अचे तां थो, जो स्क्रीन ॿुधो कोन सही। जेतिरी जेतिरी स्क्रीन तव्हांखे थी नज़र अचे ओतिरी मूंखे बि नज़र थी अचे। मुंहिंजी भेण, मां पुछां थो सिंधी आयोटा जी पट्टी कक में कुल केतिरियूं तख़्तियूं, कुल केतिरियूं पट्टियूं,
त्रे खजल हैं, तीन हाथ बुलंद हैं। अगर आप नहीं बता रहे तो मैं उनकी तरफ जाऊं, उनसे पूछूं जाकर, कुछ रहनुमाई लूं, मुझे रहनुमाई चाहिए। अगर 10 हैं तो आज तो आखिरी है, फिर कल मतलब क्या होगा, कल सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन कर लें फिर। थैंक यू वेरी मच। थोड़ो ध्यान जब क्लास में होंदो तो ही ये हुआ शे तो कुछ आज का रोज रोज बुझाइंदो है, जो हम रोजाना की बुनियाद पर रिपीट करते हैं ये कंटेंट्स, ये फेरिस हर पट्टी पढ़ते हुए तकरीबन ये रोजाना आती है कंटेंट्स, ये फेरिस है रोजाना, ताकि हमें पता चल सके। और उसमें रेड हाईलाइटेड होता है, रेड से वो वाली पट्टी जो हम पढ़ रहे होते हैं, उससे पहले वाली उसके बाद वाली वो हमें बता रही होती है, पहले वाली बता रही होती है कि ये सारी हम पढ़ चुके हैं और बाद वाली बताएंगे ये पढ़नी है अभी हमें। तो करीम साहब आप बताइए। सर वी पट्टीवन कितनी वाइन बड़ी बताओ, वी है, वी है, बाकी कितनी पढ़नी होना वी सर, पट्टीवन बाकी कितनी पढ़नी, पढ़ना बाकी डह रहे जीवन, बाकी डह रहे जीवन, बाकी डह सही। थैंक यू। ये जो फहरिस्त है ये सबने बताएं, ये फहरिस्त में तकरीबन रोजाना दिखाता हूँ। सिंधी अलिफ़बे जो चार्ट हम पढ़ चुके हैं, दखरी जदवल हम पढ़ चुके हैं, जबर जो चार्ट हम पढ़ चुके हैं, जेर जी जदवल पढ़ चुके हैं, पेश जो चार्ट पढ़ चुके हैं, मध्य अल्फ़ जदवल पढ़ चुके हैं, ओ जो चार्ट पढ़ चुके हैं, ऊ का चार्ट पढ़ चुके हैं, ए जो चार्ट पढ़ चुके हैं, अब आए जी जदवल कर चुके हैं, कर रहे हैं, ए का चार्ट पढ़ चुके हैं, आए की जदवल पढ़ रहे हैं, ये हम नौ कर चुके हैं। और नौ में से सात की हमने मश्क की है, यानी थर्ड स्टेज। अब दखरी की मश्क तो हो नहीं सकती, और सिंधी अलिफ़बे की चार्ट की मश्क वही होती है जो उसकी रीडिंग होती है, जाहिर है कि हर्फ से अल्फाज बनते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ हरूफ हमने पढ़े, इसमें कोई अल्फाज की फॉर्मेशन नहीं है। उसके बाद जो है वो ये 10 है, ये दूसरी स्लाइड भी आती है उसके साथ, रोजाना स्लाइड शेयर होती है, होपफुली आप उसको कभी किसी स्लाइड को रोजाना की पीडीएफ को खोल के देखते होंगे उसमें कि हमें कितनी पट्टियां पढ़नी है। सिंधी आयोटा की पट्टी कक में 11 to 20 ये हैं, ई जो चार्ट, अन जो चार्ट, इन जो चार्ट, उन जो चार्ट, आ जो चार्ट, ओ जो चार्ट, ऊ जो चार्ट, ए जो चार्ट, आए जो चार्ट, ए जो चार्ट, आए जो चार्ट, और ई जो चार्ट, इस तरह से है, राइट। तो ये अभी हमें पढ़ने हैं। अभी मैंने कहा कि बहुत सारे चार्ट इसमें से हमने माइनस किए हैं, मिसाल के तौर पर ओ जो चार्ट और ऊ ओ जो चार्ट और आओ जो चार्ट भी होता है, जैसे मौसम एक लफ्ज है, वो मौसम नहीं हो सकता, मौसम कितना अच्छा है कोई नहीं कहेगा, मौसम कितना अच्छा है तो वो आओ के चार्ट में आएगा, वो इसमें नहीं है। बहुत सारे चार्ट हमने ऑमिट किए हैं, वैसे तो अगर बनाया जाए तो 50 चार्ट हो सकते हैं, लेकिन 3 महीने का कोर्स, साल का कोर्स होता तो शायद मैं 50 चार्ट करवाता, लेकिन ये 20 चार्ट करने का मकसद यह है कि आपकी लफ्जों हरूफ के साथ शनासाई हो, उनसे बनने वाले लफ्जों के साथ शनासाई हो, उनसे बनने वाली आवाजों के साथ शनासाई हो। तो हम उस शनासाई के सिलसिले में 10वें पड़ाव पर पहुंचे हैं, नहीं थाके तो पहुंचा हूं, ऐ उन जो बियो मरहलो अज करण ऐ असा कल उन जी प्लेन ही है रीडिंग कई हुई से, राइट। हाणे असा उन मां ठहंदड़ जेके पॉसिबल वर्ड्स आइन उन जो जिक्र कंदा सूं, गोके मैं आपको बता चलूं कि इससे बनने वाले हरूफ बहुत कम है, लेकिन उसके बावजूद वो अल्फाज हैं तो सही, और वो अल्फाज भी जुबान का खजाना ही हैं। तो जब हम जिक्र करते हैं इस पट्टी का तो जाहिर है कि उन अल्फाज का भी जिक्र आता है। तो क्या हम स्टार्ट करें, और क्या मेरे साथ आप प्रोनाउंस करेंगे, और अगर मेरे साथ प्रोनाउंस करेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ए में और आए में कौन सा फर्क है, ए में और आए में कौन सा फर्क है, ये आपको जानना है। और मैं ये चाहता हूं कि ये आप जल्दी जाने कि ए में और आई में क्या फर्क है। सो हु विल बी हेल्पिंग मी इन प्रोनाउंसिंग द इनिशियल लेटर्स ऑफ दिस सेकंड स्टेज ऑफ 10th चार्ट ऑफ आई। बहुत सारे लोग कल मैंने नोट किया कि आई को बाय को बाय को भाई को ठीक से प्रोनाउंस भी नहीं कर पा रहे, तो काइंडली बी काइंड एनफ टू put your attention to the slides, put your attention to the class and try to understand what is difference between A and I. जब मैं कहता हूँ A और I तो सिर्फ एक हर्फ का जिक्र नहीं कर रहा, पूरे चार्ट का जिक्र कर रहा हूँ। A और I में फर्क यही है, अलिफ ये A होता है और अलिफ ये जबर I होता है, right? तो this is the way how to hijaid, और इस आज की इस जो दूसरा मरला है उसका हम आगाज किया चाहते हैं। हु विल टेल मी, हु विल हेल्प मी प्रोनाउंसिंग दिस, एनी न्यू नेम, एनी न्यू नेम, हु कैन, मकसूद अली साहब कैन यू स्टार्ट प्रोनाउंसिंग दिस चार्ट, मकसूद अली साहब प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड कम एंड प्लीज स्टार्ट प्रोनाउंसिंग दिस चार्ट।
मकसूद अली साहब का नाम मार्क कर लें। मोहम्मद शर्जील साहब, यू कम एंड स्टार्ट प्रोनाउंसिंग दिस चार्ट। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, कैसे हैं मोहम्मद? किए आए हो मोहम्मद शर्जील साहब? सर मैं ठीक आया। आपने क्यों नहीं शिरकत की थी वेबिनार में? सर मैंने लिखी थी स्पीच, लेकिन मैं ट्रैफिक में फंस गया था, जिस वजह से मैं नहीं दे पाया। पूरे 2 घंटे आप ट्रैफिक में फंसे थे? वहीं से आप कॉल कर लेते, ट्रैफिक से ही कॉल कर लेते, वहीं से शामिल हो जाते। बहरहाल पढ़िए जी इस चार्ट, इस चार्ट को पढ़िए सर। अलिफ ये जबर आए। गुड जी। बे ये जबर बाए। जी सर क्विकली, आई डोंट हैव टाइम। क्विकली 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 सी द स्क्रीन एंड प्रोनाउंस इट। हरी अप। व्हाट इज दिस? ये जबर बाए। अगेन बे ये जबर बाए। दिस इज बे बे ब ब बे। बोलिए बे ये जबर बाए। बे तो ये है ना, ये तो बाए तो ये हुआ, ये क्या हुआ? बे ये जबर बाए। Try to pronounce it. Bay is over by. Bay is over by. Bay is over by. उसको कोशिश तो करें निकालने की, चाहे गलत निकालें, आप उसको effort ही नहीं ले रहे, आप बे ही कह रहे हैं उसको। Bay is over by. बोलिए। Bay is over by. चलें आगे चलें। Bay is over by. Tay is over tay. Thank you very much. Who else will come and read it? Karimik sahab, tum aacho, shuru karo. Ji sir. Ji, shuru karo. Alif ye zabar aaye. Ji. Be ye zabar bae. Uthande alif kam po be. Alif ye zabar. Be ye zabar bae. O sona sai. He ye. O sona sai. Alif kam po be kiye thindi. Alif kam po be kiye thindi. Be be ye zabar be. बे ये जबर बाए ही बे या हे ये जबर बाए जी पढ़ो हे ये जबर भाए सही या ते ते ये जबर ताए ओके थे ये जबर थाए जी ते ये जबर ताए। थैंक यू वेरी मच। हु एल्स विल रीड दिस? हु विल हेल्प मी रीडिंग दिस? रिजवान खान अचो। रिजवान खान साहब पढ़ो। अल्फिये जबर ए वरी ए कलवारी गाल ए आए या आए जी जदवल थे रे छा जी जदवल थे रे आए आए अल्फिये जबर आए बे ये जबर बे ये जबर बे ये जबर बे के थिंदो ओ बे जी पर जदवल पढ़िया है सही छा है बे ये जबर जबर जो है सारो असर पुंत थे उन पे बे ये दबर बाए बाए भे ये दबर भाए ते ये दबर ताए थे ये दबर थाए ते ये दबर टाए फे ये दबर ठाए ये तो बस है। थैंक यू वेरी मच। वदी मेहरबानी तवां जी कुछ इंप्रूवमेंट आए का लखा कला तवां खा ओए लफ्ज उकलनी कोन पे आज कुछ न कुछ लफ्ज उकलन अथा ठीक है त जे मु जग ने बताया कि इससे अल्फाज बहुत कम बनते हैं लेकिन बनते जरूर हैं और उनका हम जिक्र करते चलेंगे। मिसाल के तौर पर एक मुश्किल लफ्ज है आपके लिए शायद वैसे में वर्ड ऑफ द डे में कभी नहीं पढ़ाता लेकिन वो चूंकि स्टार्ट से मुतालिक है तो मैं आपको बता देता हूँ कि वो एक ऐसी चीज है कि जो चीज बजाते खुद मतरूक हो चुकी है ठीक है। वो चीज है चरखा। चरखा काता जाता था, वो कहते ना कि बुढ़िया चांद पर चरखा कात रही है, ये पुराने मफरूजे
चांद पर जो दाग नजर आते हैं तो उसमें से आप अशकाल अपनी मर्जी के बनाते हैं, जिस तरह से बादलों से आप अशकाल बनाते हैं कि ये बूढ़ा शख्स है, उसकी दाढ़ी है, ये भेड़ बकरियां नजर आ रही हैं, ये भैंस नजर आ रही है, भैंस के सींग नजर आ रहे हैं, ये ऐसा लग रहा है कि कोई चरवाहा है और उसके हाथ में लकड़ी है, लाठी है, तो इस तरह से आप चांद को घूर घूर के किसी ने ये तस्वर कर लिया आपने, तो आप पर ये सोच लिया, मफरूजा बना लिया कि ये बुढ़िया चांद पर चरखा कात रही है। चरखे में धागा होता था और उससे रुई डालकर उससे धागा बनाया जाता था, चरखा कातना। अब तो वो चरखा नापैद हो गया, शायद म्यूजियम्स में मौजूद हो। उसको सिंधी में, चरखे को सिंधी में ऐट कहा जाता है। ऐट यानी आखिर में मैं अगर टे लगा दूं और उस पर पेश लगा दूं तो ये हो जाएगा ऐट। ऐट यानी नॉर्दर्न सिंध में इसको ऐट बोला जाता है, जैसे कि इसके साथ रे का इजाफा हो, लेकिन इसको साउथर्न सिंध में ऐट बोला जाता है। ऐट इज चरखा, ठीक है, तो वो आए से बनता है, वो एट नहीं है। अगर एट होता तो वो शामिल होता अलिफ ए वाली चार्ट में, इससे पहले वाले चार्ट। थोड़ा सा रेयर लफ्ज है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि इससे इस चार्ट के अल्फाज कम हैं लेकिन हैं जरूर, जिस वजह से उनका जिक्र जरूरी है। अलिफ ये जबर आयट, इसी तरह से हम शाब्दी विटाई का जो बैत पढ़ते हैं शुरू में, ये सिंफ है, जिस तरह से गजल, जिस तरह से नज्म, जिस तरह से मुसद्दस, मुसम्मन, कित्ता, रुबाई, ये तमाम असनाफ हैं। इसी तरह से जैसे मौसीकी की भी असनाफ होती हैं, कोई कवाली होती है, कोई सूफी कलाम होता है, कोई हमद होती है, कोई नात होती है, इसी तरह से ये असनाफ हैं, सिंधी शायरी के असनाफ हैं। बैत, वाई, काफी, ये सिंधी शायरी के असनाफ हैं। और अगर क्लासिकल सिंधी का जिक्र करें तो उसमें दोहो, सोरठो, दोहा, ये जिसको दोहड़ा भी बोला जाता है, यानी उसका इसमें तस्वीर बनाकर दोहड़ा भी बोला जाता है, जो पंजाबी में भी मुस्तमिल है। उसके बाद सिंधी की तरह जाहिर है कि सिंधी की रवायत को ही फॉलो किया सराइकी ने और पंजाबी ने, तो उसमें मुस्तमिल है, तो दोहो उसका जो दोहे को, दोहा दो लाइनों का होता है, उसी का इसमें तस्वीर बना दोहड़ा, ठीक है, सिंधी में रोहिड़ो चेबो है, तो दोहो सोरठो, ये क्लासिकल सिंफ वन। बैत इज अ सिंफ ऑफ शायरी एंड दैट इज रिटन, अगर मैं इसमें ते ऐड कर लूँ और उस पर पेश लगा लूँ तो बैत हो जाएगा। बैत यानी वो सिंफ शायरी की, जिसको आप शेर कह सकते हैं, जिसको आप कलाम कह सकते हैं। कलाम तो किसी भी शायरी को आ जा सकता है, शायरी किसी भी शायरी को आ जा सकता है, लेकिन ये पर्टिकुलर एक सिंफ है जिसको, जो मार्क करती है एक खास सिंफ को। बैत शुरू में जो अवलला अलीम हम पढ़ते हैं, ये बैत है, ठीक है। इसी तरह से बे जबर बाए, भे ये जबर भाए, ते ये जबर तय, थे ये जबर थाए, टे ये जबर टाए, ठे ये जबर ठाए, से ये जबर सए, पे ये जबर पाए, पैदा। अल्लाह तबारक ताला ने हम सबको पैदा किया है, पैदा नहीं किया। अगर आप पैदा लिखेंगे यानी इससे पहले वाली जदवल में इसको शामिल करेंगे तो वो लफ्ज गलत हो जाएगा, हमेशा प्रोनाउंस किया जाता है पैदा, और इसी से निकला पैदाइश, ठीक है। यानी दाल अलिफ दास में ऐड कर लूँ, दाल अलिफ जबर दाल पैदा, तो ये हो जाएगा पैदा, टू बॉर्न, टू बी बॉर्न। पैदाइश मीन्स किसी की बर्थ, बर्थ इज अ नाउन, पैदा होना, पैदाथ्यण, पैदाकरण इज अ मस्दर ऑफ दैट पैदाइश, ठीक है। पैदाकरण मीन्स पैदा करना, पैदाथ्यण मीन्स पैदा होना, राइट। मुझे अल्लाह तबारक ताला ने पैदा किया, यानी ये फ़ैल है जो अल्लाह तबारक ताला का है। माँ कराची में पैदा थ्यूस, ये वो फ़ैल है, पैदा होना, पैदाथ्यण, पैदा करना, पैदा करना, पैदाकरण, फिर पैदाइश। ये तमाम अल्फाज जो हैं, ये तमाम मसादिर भी, ये तमाम ये मसदर भी और ये नाउन भी, ये यानी जो पैदाथ्यण और पैदाकरण, ये दोनों अफाल हैं, फ़ैल हैं, वर्ब्स हैं, ये भी और बताते खुद नाउन पैदाइश, ये दोनों पे जबर, पे ये जबर पै से निकले हैं। हु विल रीड दिस टेबल फ्रॉम से ये जबर से ऑनवर्ड्स? हु इज देयर टू रीड दिस टेबल फ्रॉम से ये जबर से ऑनवर्ड्स? वॉलंटियर योर सेल्फ, आई विल अप्रिशिएट योर वॉलंटियरिज्म। लेट सी हु विल वॉलंटियर। सेम नेम, वही नाम वॉलंटियर कर रहे हैं। Why not new names? I'll appreciate if you raise your hands. I'll appreciate if you raise your hands. Rishan Ahmed sir. Rishan Ahmed sir. यस जी रिशान साहब, वेबिनार में शरीक नहीं हुए थे आप? अच्छा, सर, वो यहाँ लाइट का मसला था, दो तीन दिन से लाइट नहीं। ओके जी, फिर अपना रिशान साहब बताइए, पढ़िए।
ये जबर साए से ये जबर साए पे ये जबर पाए जीम ये जबर जाए ये जबर जाए। गुड, बहुत अच्छा कहा आपने, दोबारा कहिए। ये जबर जाए। शाबाश। जे ये जबर जाए। ये जबर जाए। जबरदस्त, दोबारा कहिए। ये जबर जाए। जबरदस्त। ये जबर चाय। छे ये जबर छाए। हे ये जबर है। खे ये जबर खाए। शाबाश, थैंक यू फैजान अहमद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। हु एल्स विल रीड दिस एंड आई विल मूव इट सम लेटर्स बैक एंड देन हु इज देयर टू रीड दिस? Who will read this? Who is going to read this? Maman Jaleel sir, you come and read this. Thank you, sir. तमा की हैं आए आए हो तमा की हैं आए हो। मैं नहीं बताऊंगा जब तक आप सही नहीं पूछेंगे मुझसे। Say it again. तमा आयो माँ, बिल्कुल ठीक है। तमा की आयो, तमाजी तबीयत सेहत क्या है जी? तमा की आयो माँ ठीक है। माँ तां का तो पुछा तां की आयो, तां तबीयत सेहत की है, तां ठीक है। मैं सुठो आयो सर, मैं सुठो आया। माँ सुठो आया, माँ आया, माँ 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 सुठो आया, माँ सुठो आया। ओके सर, अल्लाह का सदा सुठा रहो एंड प्लीज रीड दिस टेबल सर। से ये जबर से सही, से ये जबर से जी, पे ये जबर पे, पे ये जबर पाए, पे ये जबर पे पाए, पे ये जबर पे पाए, पे ये जबर पे, जीम ये जबर जय, जी जबर हो गया, जबर जो है वो जबर हो गया, इतना जबर, इतना जबर किया है मैंने ये के कहलवाने में कि वो जबर, जबर भी जबर हो गया जी। जी जना, जी ये जबर जय, जी ये जबर जय, बोलिए जी ये जबर जय, जी ये जबर जय, जे ये जबर जे, जय जय, जे जे ये जबर जय, यस, ये जबर ये नहीं है, ये तो वो तो ये का क्रॉस करें, ये नहीं, ये जबर ने भी नहीं है, नून भी नहीं है। स्लाइटली हमारी टंग, असांजी जिब, हमारी टंग स्लाइटली ऊपर वाले तालु के साथ स्लाइटली टच होगी, ने ने ये जबर ये, ये नहीं है। बहरहाल ठीक है, यू आर ट्राइंग सर। चे ये जबर चे, थैंक यू वेरी मच सर, बहुत बहुत शुक्रिया वकास साहब, थैंक यू सर, थैंक यू। से खां पढ़ो वकास साहब, उनका पोखरो साहब तां प्यार हो जी। वकास साहब, वकासरी साहब, तां के बुद्धि सको था अफरो साहब ता पढ़ो जी सर जी। से ये जबर से सही, सही, से ये जबर से जी, अग्याचे
अच्छी पे ये जबर पे ओके जिम ये जबर जय ओके ये जबर जय जे ये जबर जय ये जबर ने नहीं ओके चे ये जबर चे छे ये जबर छे ये जबर है खे ये जबर खे बरिचो खे खे ये खे जबर नचो खे खे नाई खट्टा ये खट्टा वाली खेया या खे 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 ये जबर खे बोलिए जाओ खे ये जबर ए खे नचो भेणा खे ये खे ख ख खे जी ख ख जी खे ये जबर वरी खे तां खे था तां खट वारो चार था कडो ये खट वारो ना खचर वारो चार आ खे ये जबर खाई खे ये जबर खाई खे चाओ जी खे ये जबर खे वो ही खाए था चाओ खे ये जबर हिन खे में पो खे में ऐ खे में केड़ो फर्क आ खट में खचर में केड़ो फर्क आ सर कहे आ खे खचर इन जे मथा नुक्तो आ हाँ तो हो नुकतो तो आ आए खे पर खचर उच्चार में तो अच्छे ना उच्चार में तो फर्क अच्छे ता जो ता उच्चार सागो ही धन करे ता चो खुशबू चो चो खे ये जबर खुशबू खे खुशबू ता चो खुशबू खुशबू ना है ना खुशबू आ ख ख ख ख ख ना खे ये ख जबर खे भेड़ मुझी ख खुशबू खुशबू चो खुशबू खैरियत खैरियत ना खैरियत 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 खुश मोहम्मद खुश मोहम्मद खुश बानो खुशहाल खुशहाल तो खुशहाल जो खुश खुशहाल खुशहाल ना है ना खुशहाल ना है खुशहाल खे खटर ना थोड़ी है खे खचर सा है बिन्हीं में फर्क है तो गैन में गाफ में फर्क है मां गडह के गडह कौन चवंदुसि गालीचे के गाली जो कौन चवंदुसि ना तो तां चो खुशहाल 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 हाँ तां खुशहाल खुशहाल इन के यू हैव टू वर्क ऑन दिस एट द टाइम कम करना पोंदो आ बिनी में फर्क आ जी बिनी में फर्क आ खे में फर्क आ बिनी में फर्क करन सिखो ता जने गलायो था तो पाण मोबाइल में जी रिकॉर्ड कर बुधो ता खुश है खुशबू है खुशहाल है खुशबानो की अंदा चो आ खट्ट है खारो की अंदा चो बिनी में फर्क हो जन को खैर पढ़ो ता खे पढ़ो जी ओके खे ये जबर खे जी खे खे जबर खाए खे ये जबर खे दाल ये जबर दे दाल ये जबर दे दाल ये जबर दे ढाल ये जबर ढाए ढाल आई ढाल चाय वरी बता ढाल ढाला ढाल ढेल ढाल न डाल न न डाल जो डाल डाल ढाल ये जबर ढाए थैंक यू बड़ी मेहरबानी हु विल कंटिन्यू हु विल कंटिन्यू हु विल दे हु विल रीड दीज सम लेटर्स फ्रॉम जीन हु विल रीड दीज लेटर्स मावेश शहजाद साहब आर यू देयर मावे जी साहबा सर जी जी सर जे ये जबर जे ना है जे ये अंग्रेजी जबर जय अंग्रेजी नथा पढ़ो सिंधी पे जीम ये पढ़ो जबर जय वरी पढ़ो जीम ये जबर जय जी ये जबर जय जी जे जीम है ये जबर जय झे आ है झे झ जे ये जबर जय ये जबर ये ये तो आखिरी आ है ये आखिर में कहते हैं इच्छा है छीछा है ये इच्छा है इच्छा सर है ये ने ये जबर ने वरिचो ने ये जबर ने ना ने है ता नून था पढ़ो ने ने मन्यु मन्यण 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 उनमें चाहिए हाँ ने नी ये हाँ जबर ने न्याय ने हाँ न्याय वरी पढ़ो
ये जबर ने, चे ये जबर चे, छे ये जबर छे, हे ये जबर है, जी जी हे लेट नजर आई स्क्रीन, जी हे ये आंसर जबर खाए, हे ये दाल ये जबर दे, ढाल ये जबर ढे, डे ये जबर डे, डाल ये जबर डे डाए, डाल ये जबर डाए, डाल ये जबर डे, हु एल्स विल रीड दिस, हु विल रीड दिस फ्रॉम फ्रॉम चे, हु विल रीड दिस फ्रॉम चे, चे शाजी सर साहब आर देयर, यस सर, चाहिए जी प्लीज हेल्प मी रीडिंग दिस, ये जबर चाहिए, चाहिए ये जबर चाहिए, है ये जबर खाए, खे ये जबर खाए, दाल ये जबर दाए, ढाल ये जबर दाए, डाल ये जबर दाए, डाल ये जबर दाए, ढाल ढाल ये जबर ढाए, दाल ये जबर दाए, रे ये जबर राए, रे ये जबर राए, जे ये जबर जाए, थैंक यू शादी साहब, हु विल रीड दिस सम ऑफ द लेटर्स फ्रॉम दिस, हु विल रीड दिस, हमने कौन कौन से लेटर्स पढ़े, ये जो हमने लेटर पढ़ा जीम जीम वाली फैमिली में, ये पढ़ा ही जबर हाय, एक आमतौर पर लफ्ज इस्तेमाल होता है हाय, शाब्दी बजाई का शेर है कि सजने साणे कहना से विसरे, हैफ तनी के हो वतन जन विसारे हो, हैफ यानी अफसोस, हैफ आए तोते अफसोस है तुम पर, आखिर में फे अगर मैं जोड़ दूंगा और उस पर पेश लगा दूंगा तो ये हो जाएगा हैफ यानी अफसोस, वन ऑफ द वर्ड्स व्हिच आर पॉसिबल वर्ड्स टू बी मेड फ्रॉम दिस टेबल, राइट, मैंने कहा बहुत कम अल्फाज हैं लेकिन अल्फाज हैं जरूर और इनका इस्तेमाल ही ये जबर है, अलिफ जबर आए बे जबर बाए का मुख्तलिफ अल्फाज की फॉर्मेशन में होता है, लिहाजा हम उनको पढ़ रहे हैं और इनको पढ़ना जरूरी है, हु विल रीड दिस, हु विल रीड दिस, हु विल रीड दिस, आगे इसको कौन पढ़ेगा, नो बडी इज गोइंग टू वॉलंटियर, नदीम साहब, फायजा साहब बता पढ़ो, जी सर, दाल का पढ़ो, डालिए जबर दाए, ढालिए जबर दाए, डालिए जबर दाए, डालिए जबर दाए, ढालिए साथियों ढालिए दाए, जालिए जबर जाए, रे ये जबर राय, रे ये जबर राय, जे ये जबर जाए, सीन ये जबर साए, थैंक यू वेरी मच, इकड़ो आम लफ्ज है सैर, बाग की सैर, ठीक है ये शेर नहीं होता सैर, ठीक है शेर होना इज यू नो झापजन यानी पेट भर जाना, ठीक है सैर कहा जाता है घूमने को, सैर कहा जाता है घूमने फिरने को, तो ये सै सीन ये जबर सै उसमें रे लगाकर आखिर में पेश लगा दूंगा तो ये हो जाएगा सैर, सिंधी में उर्दू में रे जो है वो साकिन होती है और उस पर कोई एराब नहीं होती है, यूं समझे कि जज्म हुआ करती है सैर सैर, लेकिन सिंधी में सैर रे आएगी और उस पर पेश आएगा सैर इज
घूमना, घूमना फिरना उसको कहा जाता है सैर, राइट? तो दिस इज सैर. आयशा खान साहब, वुड यू हेल्प मी रीडिंग सम ऑफ द लेटर्स ऑफ दिस टेबल? यस सर. जी रे ये जबर रहे. आज आप खुद वॉलंटियर नहीं कर रही? सर मैंने हाथ उठाया था. अच्छा हाथ उठाया था, चले मैंने नहीं देखा. जी रे ये जबर रहे, रे ये जबर रहे, रे ये जबर जय, सीन ये जबर सय, शीन ये जबर शय, स्वाद ये जबर सय, ज्वाद ये जबर जय. रुकिएगा, एक लफ्ज है, मैं आप रहिएगा, ऑनलाइन रहिएगा, सबको बता दूं. एक लफ्ज तो अरबी का है लेकिन उर्दू में, सिंधी में नाम के तौर पर मुस्तामिल है. शेर के बहुत सारे नाम हैं सिंधी में, उर्दू में, यानी उर्दू में मुस्तामिल है, सिंधी में मुस्तामिल है, मतलब पाकिस्तानी लोग जो नाम रखते हैं. असद शेर का नाम है, शेर खान बजाते खुद शेर का नाम है. इसी तरह से एक शेर का नाम है, शेर के लिए इस्तेमाल होता है जैगम, जो नाम भी है, ठीक है, जैगम अब्बास आपने नाम सुना होगा. तो ये जैगम लफ्ज जो है उसमें जय आता है, ज्वाद ये जबर जय, ये जो अभी अभी आयशा खान पढ़ रही हैं, स्वाद जबर सय के बाद ज्वाद जबर जय, इसके बाद अगर गैन और मीम इसमें ऐड कर लूँ तो ये जय गम हो जाएगा. इसमें खास है शेर के लिए, और शेर के खास बैठने के अंदाज को जय गम कहा जाता है. तो जय गम जो कि इसमें खास है वो ज्वाद ये जबर जय से बनता है. ठीक है, मैंने कहा कि कम अल्फाज हैं लेकिन जो अल्फाज हैं उनका हम जिक्र जरूर करेंगे, और पीर को जब हम इसकी मश्क करेंगे तो उसमें वो तमाम अल्फाज आ जाएंगे कि जिन अल्फाज से मुमकिन लफ्ज बन सकते हैं, यानी आय से, बाय से, बाय से, ज़ाय से, स्वाय से, ये बन सकते हैं. जी आयशा खान साहब, स्वाद से पढ़ें. स्वाद ये जबर सय, ज़ाद ये जबर जय, तोय ये जबर तोय, ज़ोय ये जबर. बार कहिए. जोए ये जबर जोए, जाए जाए जाए, कहिए अगेन. जोए ये जबर जाए. थैंक यू. हु विल रीड ऑनवर्ड्स? हु इज देयर टू रीड ऑनवर्ड्स? एनीबॉडी हु कैन वॉलंटियर? फजीला तमाचो. सर जी जोए खा, बल्कि तोए खा पढ़ो. तोए खा पढ़ो, शाबाश. कैन यू हियर मी? मुझे आवाज अच्छे पे हो फजीला साहब? फजीला साहब मुझे आवाज अच्छे पे हो? मुझे आवाज अच्छे पे हो तो ता पढ़ना हलो. मुख्य तवा के अलावा भी सब आवाज अच्छे पे. यस सर. जी पढ़ो. सर आवाज अच्छे पे? बिल्कुल अच्छे पे. पढ़ो. पोय ये जबर तोय, जोय ये जबर जोय, आयन ये जबर आए. जी जनाब फजीला असन सगत मौजूद ही फजीला तो आज के बुद्धि सको पियो मुखे तो ता बियर ऑनलाइन अचो आयो तो शुरू करियो जते ता छड़े हो गैन जबर गए ता खा फजीला तो आप बुद्धि सको पियो मुखे. जी आयन ये जबर गए. जी जी सर. आयन ये जबर फे ये जबर फे. जी फे ये जबर फे, कए ये जबर कए, कए एक जबर कए रहे, काफी जबर कए, काफी जबर कए, काफी ये जबर कए, काफी ये जबर कए, खे ये जबर खे. थैंक यू वेरी मच, बड़ी मेहरबानी. जी जनाब हाणे असां पढ़ियोसीं कए, अभी हमने पढ़ा कए, काफ़ी ज़बर कए, कैद, कैद, कैद होना, ठीक है, कैद इज मेड ऑफ दिस काफ़ी ज़बर कए.
उससे पहले हमने पढ़ा आए, आयनक, एनक नहीं होता, आयनक होता है, आयनक सिंधी में आयनक कहा जाता है चश्मे को, ग्लासेस को, आईने जबर आए नून जबर न का जबर क आयनक, ठीक है आयनक, ठीक है। इसी तरह से चे जो हमने पढ़ा उसमें उसमें चायनक जो के लफ्ज सिंधी का तो नहीं बने तो पर लेकिन इस्तेमाल होता है, बहुत सारे लोग इसको चेनक चेनक बोलते हैं लेकिन सही लफ्ज है चायनक, ठीक है। तो इसी तरह से आयन के साथ गए, गैरत, गैन ये जबर गए, ये गैरत नहीं होता, गैरत जिसका ऊन करने वाला गुजूर कहा कहलाता है, गैरतमंद कहलाता है, गैरत फिर उसी से गैरतमंद, मंद इज लाहका, ठीक है, फिक्रमंद, होशमंद, गैरतमंद इज लाहका। बहुत सारे लफ्जों के साथ मंद जब लगेगा तो वो उसके ओनर के तौर पर पहचाना जाएगा, गैरतमंद मीन्स गैरत का ओनर, गैरत वाला, होशमंद यानी होश वाला, ठीक है। इसी तरह से दौलतमंद यानी दौलत वाला, मंद जो होता है वो होता है लाहका, उन्हें जबा पछाड़ी, उन्हें जबा सफिक्स। तो गैर, गैरत, गैरत लफ्ज इज गे, ये जबर गए से बना है। तो इसी तरह से मुख्तलिफ अल्फाज जो हैं वो पॉसिबल हैं। थोड़ी देर हमने पहले हे पढ़ा था, हे ये जबर हाई यानी हे और खे, जीम हे और खे वाले उसमें, तो हे ये जबर हाई जो पढ़ा था उसमें हैफ आएगा, उसी में हैरत आएगा, हैरत उसी में आएगा, हैफ उसी में आएगा, यानी जिसका हमने जिक्र किया हैफ यानी अफसोस, जो हमने जिक्र किया अफसोस। तो ये गैन ये जबर गए, फे जबर फे, फे जबर फे, काफ ये जबर कए। हु विल रीड इट, कौन पढ़ेगा इसको आगे, हु विल रीड इट? आसिफ इकबाल साहब, अगेन आई विल नीड योर सर्विसेज इफ यू आर देयर। काफ ये जबर कए, फिर से पहले आ जाइए, यहाँ से आ जाइए एंड से, शाजी साहब उसके बाद आप हैं, इख्तिताम आप कीजिएगा जी। एन ये जबर ए, गैन ये जबर गए, फे ये जबर फे, फे ये जबर फे, काफ ये जबर के, काफ ये जबर के, कई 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 जी कई, काफ ये जबर के, खो ये जबर खे, ये जबर खे, यस खे ये जबर खे, यस गे ये जबर गे, गे नहीं है सर, गाफ है, सॉरी गाफ ये जबर गे, गए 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 काम से, गाफ वो वाला गाफ ये गए जी, बिल्कुल गए जी, अभी नहीं गए, इतने नहीं गए जी, गाफ ये जबर गए जी, गाफ ये जबर गए गए जी, गे ये जबर गए, घे ये जबर घे, घे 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 घे, अगेन कहिए, दोबारा कहिए, घे ये जबर घे, घे घे ये जबर घे, घे घे, ने ये जबर ने, नी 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 नहीं है, नून नहीं है, अच्छा नहीं ये जबर नहीं, नी नून नाक से निकालिए, नाक के ऊपर वाले हिस्से से निकालिए आवाज, नी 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 ये जबर नहीं, लाम ये जबर ले, थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। अभी हमने काफ पढ़ा, काफ से एक लफ्ज आता है कैफ, अगर आखिर में ए मैं फे लगा दूं और उसमें पेश लगा दूं, उर्दू में लिखूंगा तो पेश नहीं लगाऊंगा, साकिन होगा, सिंधी में लगाऊंगा तो के, हालांकि ये लफ्ज जो है फारसी का है जिससे कैफियत निकला है लफ्ज, तो उसमें उसमें साकिन छोड़ूंगा, अगर उर्दू में लिखूंगा तो साकिन छोड़ूंगा, लेकिन सिंधी में लिखूंगा तो उसमें फे पर के पेश लगा दूंगा। बहुत सारे अरबी और फारसी के अल्फाज मुस्तामिल हैं सिंधी में, याद रखिए, ठीक है। कैफ यानी कैफ का मतलब होता है सरशारी, एक मखसूस कैफियत के जिसमें आप अपने आप को रिलैक्स फील करते हैं, कैफ। बहुत सारे लोग कहते हैं कैफ यानी मस्ती, लेकिन मस्ती में तो इंसान अपने आप को एक्टिव फील करता है, कैफ का मतलब है कि एक सरशारी, एक आराम की कैफियत, एक सुकून की कैफियत, एक ऐसी कैफियत के जिसमें आपको कोई फिक्र लाहक ना हो, ठीक है, कैफ।
कहीं कहीं पर ये नशे को भी रेफर करता है, लफ्ज नशे के मायने में भी रेफर करता है, लेकिन कैफ का मतलब यह है कि जिस तरह से आप किसी झूले में स्विंग में झूल रहे हो, ठंडी ठंडी हवा चल रही हो, आप अपने मनपसंद सिचुएशन में हो, तो उस सिचुएशन को असल में कैफ जो है, कैफियत सिचुएशन का नाम है कि आप किस कैफियत में है, वो बुरी भी हो सकती है, वो अच्छी भी हो सकती है। कहते हैं ना यार मैं बुरी कैफियत में फंस गया हूँ, लेकिन कैफ बुनियादी तौर पर सरशारी को कहा जाता है, कैफ बुनियादी तौर पर आराम की कैफियत को कहा जाता है, उसी से तखल्लुस निकला है कैफी आजमी साहब का। कैफी आजमी साहब शोभन आजमी साहब के वालिद मोहतरम उर्दू जुबान के बहुत बड़े शायर, तो कैफी आजमी साहब जिनके मशहूर गीत भी आपने सुन रखे होंगे, ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं जैसे, तो कैफी इसी से निकला है, कैफी यानी उस सरशारी की कैफियत में रहने वाला, कैफी उस कैफियत का मालिक, उस कैफियत में मुब्तला रहने वाला कैफी, ठीक है। तो कैफ लफ्ज इसी काफ ये जबर कैफ से निकला है। शाजी सराज साहब आप पढ़िए यहां से, फे से पढ़िए, फे ये ये से, जबर एक सेकेंड, फे ये जबर फै से एक लफ्ज है फैज, फैज यानी किसी को किसी चीज का हिस्सा मिलना, किसी नेक चीज का हिस्सा मिलना, यानी जब खास तौर पर अल्लाह तबारक तआला से अक्ल की फैज मिलना, जहानत का फैज मिलना, अल्लाह तबारक ताला की तरफ से दौलत का फैज मिलना, किसी अता को कहा जाता है फैज, फैज अमन फैज हमारे बहुत बड़े शायर हैं, तो फैज जो है वो भी इसी से निकला, यानी फे ये जबर फै से, ये पॉसिबल अल्फाज बता रहा हूँ कि कम अल्फाज हैं लेकिन जो पॉसिबल अल्फाज हैं वो ये हो सकते हैं, और इसकी प्रैक्टिस जब हम करेंगे बस तो उसमें ये तमाम अल्फाज आएंगे। जी शाजी साहब फे ये जबर फाए, फे गुड, ये जबर फाए, कॉफ ये जबर काए, काफ ये जबर काए, खाफ ये जबर खाए, हाफ नहीं है, खे ये जबर खे, हाँ खे ये जबर खाए, गाफ ये जबर गए, गे ये दबर गए, गे ये जबर खे, ये दबर गए, घे ये दबर गए, न्ये ये दबर नाए, न्ये नी नी ये दबर नाए, लाम ये दबर लाए, मीम ये दबर माए, नून ये दबर नाए, रून ये दबर आए, वाव ये जबर वाए, हे ये जबर हाए, हमदा ये जबर आए, ये जबर ये। वेरी गुड शादी साहब, एक और हेल्प कीजिए मेरी कि मैं इसको इसकी प्लेन टेबल खोलता हूँ और उसका उसको आप अगर इफ यू कैन डू दिस आप इसको उसको प्लेन रीडिंग दे दीजिए, एक आप हिजे के बगैर आए बाए बाए भाई तय इस तरह से आप उसकी प्लेन रीडिंग दे दीजिए ताकि एक बार रिवियन हो जाए पूरी टेबल की। कैन यू सी दिस टेबल? यस सर, जी इसको प्लेन रीडिंग आए बाए बाए भाई तय इस तरह से आप रीडिंग दीजिए इसकी, ये सब गौर से सुनिए प्लीज काइंडली। आए बाय बाय भाई ताए थाए टाए ठाए साए पाए जय जय झाए न्याय चाय छाए हाय खाए दाए धाए डाए डाए ढाए जाए राय अड़ाए जाए साए शाय साए स्वाय जाए ताए जाए आए गाय फाए खाए पाए कै खाए गए गए घए ने नहीं सॉरी नए नहीं नए नहीं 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 लय मय नय णय वय हय
आई वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच। तो ये शादीदा सराज साहब ने इस टेबल के अख्तितामी चंद हिज्जे अल्फाज भी अदा किए, जे हरूफ भी अदा किए। जाहिर है कि वो ये ज़बर के मिलने के बाद वो हर्फ बन जाता है और लफ्ज़ बन जाता है, और फिर उनकी उसकी प्लेन रीडिंग भी दी। मैंने कुछ अल्फाज आपको बताए, जैसे आयन से मैंने आपको बताया आयनक, आयनक जो पहनी जाती है आंखों पर, इसी तरह से हे, हे ये ज़बर हाय से हाय बत, ठीक है, हाय बत यानी किसी की वहशत, किसी की दहशत, नॉट वहशत बट दहशत, किसी का डर है बत उसको कहा जाता है, कि किसी का दबदबा किसी पर तारी हो जाए। इसी तरह से गैरत मैंने आपको बताया। मीम ये ज़बर मय से मैदान, मैदान जंग, जख्मी अंग, न संदेशा न प्याम, तो दिस इज मैदान, मैदान। कभी भी जंग या खेल के मैदान को मैदान नहीं बोलना चाहिए, मैदान इज गलत, मैदान। फैज मैंने आपको बताया कि फे ये जबर फै से फैज होता है। इसी तरह से आयन ये जबर आय से आयब, आयब जिसकी जमा है उयूब, ठीक है, आयब यानी नुक्स, नुक्स को कहा जाता है आयब, आयन ये जबर आय से बना है। इसी तरह से गैन ये जबर गाय से गायब, गायब यानी वो चीज कि जो नजर ना आए, वो वजूद रखती हो लेकिन नजर ना आए, उसको कहा जाता है गायब। सैर मैंने आपको बताया कि सैर घूमने फिरने को सैर कहा जाता है। पैदाइश में आपको बता चुका हूँ, कैफ मैंने आपको बताया, हैफ मैंने आपको बताया। इसी तरह से मीम ये जबर मै से मैदा, मैदा, ठीक है, और हे ये जबर है से हैरत, हैरान, हे ये जबर है से हैरत या हैरान। तो इसी तरह के बहुत सारे, अगर बहुत सारे नहीं तो काफी सारे अल्फाज ऐसे हैं कि जो आय से या बाय से या बाय से या भाई से या तय से या थाय से मिलते हैं, बनते हैं। एक बार फिर मैं रिवाइज करता चलूँ। अल्फ जबर आए, बे जबर बाय, गौर से सुनिएगा, अल्फ जबर आए, बे जबर बाय, बे जबर बाय, भे जबर भाय, ते जबर तय, थे जबर थाय, ते जबर टाय, ठे जबर ठाय, से जबर साय, पे जबर पाय, जिम जबर जाए, ये जबर जाए, झे जबर झाए, ने जबर न्याय, चे जबर चाय, छे जबर छाय, हे जबर हाय, खे जबर खाए, डाले जबर दाए, डाले जबर धाए, डाले जबर डाए, डाले जबर डाए, डाले जबर ढाए, जाली जबर जाए, रे जबर राय, रे जबर डाए, जाली जबर जाए, सीने जबर साए, शीने जबर शाए, स्वाद जबर साए, ज्वाद जबर जाए, तो ये जबर ताए, जोए जबर जाए, आयने जबर आए, गैने जबर गाए, पे जबर फाए, फे जबर फाए, काफी जबर काए, काफी जबर काए, खे जबर खाए, गाफे जबर गाए, गे जबर गाए, घे जबर घाए, गे जबर गए, लामे जबर लाए, मीमे जबर बाए, नूनी जबर नाए, नूनी जबर नाए, वाए वावे जबर बाए, हे ये जबर हाए, हमजा जबर आए, ये जबर ये। एनी क्वेश्चंस अबाउट दिस टेबल, द सेकंड पोर्शन, द सेकंड स्टेज ऑफ टेबल नंबर 10 of Sindhi Ayutaji Patti Kak. Any questions about this? Any questions you can ask if you have any questions about this. I hope you understood this. And before we do Sabika and Lahaka, let's do some Aza more. Mukhtalif Uzvanja Nala Sindhi Me. This is part 2 of Mukhtalif Uzvanja Nala Sindhi Me, parts of body in Sindhi. Kal humne kahan tak kiya tha? Kal humne shoulders tak kiya tha. Kulha and kulhu and kulha. Shoulder is kulhu, shoulders is kulha. Talking about the mouth, we talk about teeth. Lekin we did not talk about the tongue. This is tongue, zuban. Ye jibba aap padh ke aaye hain. Main repeat kar raha hoon usi ko. Ye jibba, yaad hoga aapko. Alif alif akh, be badak, be bakri, be bholdo. पितारो थे थेलो, तो उसमें जब ये आता है तो ये इज जिभ, जिभ इज जुबान। सिंधी में जुबान को जुबान भी कहा जाता है, अब तो मुस्तमिल है, लेकिन क्लासिकल सिंधी में इसको जिभ कहा जाता है। ये जेरे जे भे जबर भ जिभ, छोटा सा लफ्ज है दो हरूफ पर मुश्तमिल, जिभ, ये जेरे जे भे जबर भ जिभ, जिभ जुबान टंग, अंडरस्टैंड, ये जेरे जे भे जबर भ जिभ, जिभ इज जुबान, इज टंग। लेकिन जुबान को जुबान भी बोला जाता है, अपनी जुबान दिखाओ, डॉक्टर्स कहते हैं ना कि अपनी जुबान दिखाओ, क्योंकि उससे उसके कलर से पता चलता है कि कौन सी तकलीफ है। कुछ तकालीफ ऐसी होती हैं कि जो आपकी जुबान से उसके कलर से ताल्लुक रखती हैं, और जुबान जब
डॉक्टर देखते हैं तो उसका अंदाजा होता है, जो कि फर्दर टेस्ट में क्लियर होती है चीज के, अगर गुमान होता है डॉक्टर को कि शायद उसको ये तकलीफ लाहक है मरीज को, तो वो उसकी जुबान के कलर से अंदाजा लगा देता है। तो दिस इज जिभ मीन्स जुबान मीन्स टंग। हमने जिक्र किया था कंधों तक, और कंधों के बाद जो है शुरू होते हैं बाजू। अब वाहिद बाजू का जिक्र कर रहे हैं, यानी एक बाजू, उसको सिंधी में कहते हैं बाह। ये दोनों नून गुना है, ये दोनों नून गुना है, ये नून सालिम नून नहीं है। बा है, दो इसके पार्ट्स हैं, पांच रूप पर मुश्तमिल है, दो पदों पर मुश्तमिल। पहला पद है बा, दूसरा है हाँ। बा किस तरह प्रोनाउंस होगा, बे अलिफ जबर, बे अलिफ नून जबर बा, बे अलिफ नून जबर बा, हे नून जबर है, है बा है, बे अलिफ नून जबर बा, हे नून जबर है बा है, बाजू। आम, आम या बाजू इज बाह इन सिंधी, राइट। और अगर दो बाजू हो जमा में हम बात करें तो वो हो जाएगा बाहूं, बाहूं, ठीक है, बाजू जमा में, आर्म्स में। उर्दू में दोनों बाजू ही कहलाएगा, लेकिन एक तरह से जब हम जुमले को किसी और फॉर्मेट बयान करेंगे तो बाजुओं की ताकत, दोनों बाजुओं की ताकत, तो सिंधी में बोलेंगे बाहूं, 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 ठीक है। बे अलिफ नून गुना जबर बा, बे अलिफ नून गुना जबर बा, पहला ऐसा है ये, और दूसरा ऐसा है हूं। एक दो तीन चार पांच छह हरूफ पर मुश्तमिल, लेकिन इसके पद हैं दो, पद सिर्फ दो हैं, हरूफ छह हैं। बा पहला पद है, क्योंकि नून जम हो रहा है, गुना है तो उसमें जम हो रहा है पहली ही आवाज में। बे अलिफ नून गुना जबर बा, हे बा नून गुना पेश हूं, हे वा नून गुना पेश हूं, बाहू मीन्स जमा में बाजू। आर्म्स इन प्लूरल, दो हों या पूरी कौम के बाजू, कहते हैं पूरी कौम के बाजू आपकी खिदमत में हाजिर है, तो वो बाजुओं का जिक्र, लाखों बाजुओं का जिक्र भी हो सकता है, दो बाजुओं का जिक्र भी हो सकता है, इंसानी जिसमें दो बाजू हैं, लिहाजा ये दोनों बाजुओं का जब जिक्र होगा तो वो होगा बाहू, यानी बाजू जमा में, राइट। जमा में बाजू बाहू, सिंगल में बाह यानी एक बाजू। चलते हैं जी, उसी बाजू का एक हिस्सा होता है कोहनी, एल्बो, ठीक है, मार्क हुआ हुआ है तस्वीर में कि इन्होंने पकड़ा हुआ है अपने अपनी कोहनी को पकड़ा हुआ है, तो उसको सिंधी में बोला जाता है। अच्छा, ये मैंने आपको बताया बाह अपने जौहर में मुअन्नस है, बाह इसीलिए इसकी जमा में बाहू होता है, ठीक है। मजे की बात यह है कि उर्दू में ये अपने जौहर में मुजक्कर है, बाजू, ठीक है, मुजक्कर, मेरा बाजू, सिंधी में होगा मुंजी बाह, हिंदी में इस्तेमाल होता है, आपने गानों में सुना होगा मेरी बाहें सुनी सुनी, तो बाहें, तो उसमें भी वो भी बाहों से निकला है, तो बाह जो है अपने जोहर में मोनस है, ये भी आप नोट कर सकते हैं, क्योंकि वाहिद जमा में ये मुजक्कर मोनस बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है अपने जोहर में। ये क्यों कहता हूँ, जाहिर है कि उसकी जिन्स का तयन तब होता है जब उसकी उसका उसकी बात जब हम करते हैं तो पता चलता है। जैसे मैंने कहा कराची, कल मैंने जिक्र किया था कराची लफ्ज उर्दू में मुजक्कर है, पूरा कराची खुला हुआ है, सिंधी में मोनस के तौर पर इस्तेमाल होता है, सजी कराची, कराची कितनी वदिया, कराची कितना बड़ा है, कितना बड़ा है इस मुजक्कर, केडी वदिया इस मोनस, सिंध केडी वदिया इस मोनस, सिंध कितना बड़ा है इस मुजक्कर, राइट। तो बाजू अपने जौहर में मुजक्कर है, बाह अपने जौहर में मोनस है। आगे बढ़ते हैं जी, जो मैंने आपको बताया कोहनी, कोहनी कहा जाता है ठूंठ, ठूंठ, ठीक है, ठूंठ, एक पद ठू, दूसरा आधा पद ठ, ये डेढ़ पद पर मुश्तमिल है, वो किस में चार हरूफ है, ठू ठे वा नून पेश ठू, ठे वा नून पेश ठू, ठे जेरे ठे, ठे वा नून पेश ठू, ठे जेरे ठे, ठूंठ, ठूंठ, इस कोहनी वाहिद, वाहिद कोनी, एक कोनी को आ जाता है ठूंठे, और जाहिर है कि ये अपने जौहर में जेर है तो ये मुअन्नस है, और इसकी जमा में वही ये वा नून वाला फॉर्मूला लगेगा, ठूंठ्यू कोनिया, अगर ज्यादा कोनिया हो तो होगा ठूंठ्यू ठू, पहला ऐसा ठे ए वा नून गुना पेश ठू, फिर आधा पद ठे ठे जेर ठे, फिर दूसरा ऐसा दूसरा पद ये वा नून गुना पेश यू, ठू एक पद ठ आधा पद यू पूरा पद, ढाई पदों पर मुश्तमिल लफ्ज है,
वैसे मजमूर तौर पर एक दो तीन चार पांच छह सात हरूफ पर मुश्तमिल लफ्ज है, लेकिन उसमें सिर्फ ढाई पद है। ठूं पहला पद, यूं आखिरी पद, दरमियान में ठ आधा पद है। ठूं ठ्यूं, ठूं ठी यूं, ठे वा नून गुना पेश ठूं, ठे जेरे ठे, ये वा नून गुना पेश यूं, ठूं ठ्यूं मीन्स कोनिया या जमा, जमा में कोनिया, एल्बोज, इस ठूं ठ्यूं। जब वाहिद हो गया ठूं ठ अपने जोहर में मोनस, उसकी जमा हो गई ठूं ठ्यूं यानी कोहनिया, राइट। मुझे कोहनिया मत मारो, तो ये कोहनिया मीन्स जमा में ठूं ठ्यूं। फिर है हाथ, बाजू खत्म होता है हाथ पर, हाथ में से अलिफ निकाल दें, हाथ में से अलिफ निकाल दें और आखिर में जो थे है उस पर पेश लगा दें। हे जबर हथ थे पेशो थे, हे जबर हथ थे पेशो थे, हे जबर है थे पेश थू हथ थू, इस हाथ वाहिद हैंड अपने जोर में मुजक्कर, मेरा हाथ मुंजो हथ, लंबा हाथ ड्रिगो हथ, भारी हाथ गरो हथ, उर्दू में खा सिंधी में दोनों में अपने जोहर में ये मुजक्कर है, हथ थू इस हाथ, राइट। और अगर दो हाथ हो तो ये बन जाएंगे, जैसे ओक बन रहा है तो ये हो जाएगा हाथ यानी जमा हैंड्स, ठीक है। उसमें क्या होगा, मैंने कहा कि जब मुजक्कर होगा और आखिरी हर्फ पर उसके पेश होगा तो सिंपली पेश को जबर से रिप्लेस कर देंगे, हद था हे पर जबर, थे पर जबर, हद था जमा हो जाएगा, हद तो इज वाहिद, हद था इज जमा, हद था हाथ जमा में हैंड्स, राइट। तो ये आपके सामने आ जाएगा, हाथ जमा की सूरत में हैंड्स इज हद था, राइट। एनी क्वेश्चंस टिल हेयर, एनी क्वेश्चंस? We are reading parts of body in Sindhi. Now, हथ पेर, फौरन पहला जिक्र आता है हाथ के साथ, जिसका जिक्र फौरन फौरी तौर पर आता है वो होता है पाँव, ठीक है। पाँव अगर वाहिद हो, पाँव वाहिद हो सिंधी में भी उसका जौहर मुजक्कर, उर्दू में भी मुजक्कर, पाँव इज मुजक्कर, मेरा पाँव सिंधी में भी मुंजो पेर, मुंजी पेर ना, ठीक है। तो पैर जो है वो उर्दू में भी कहा जाता है पाँव की जगह पर, और सिंधी में भी कहा जाता है पैर, पैर, ठीक है, पैर। तो ये पैर जो है यानी ये पेर, ये पेर जो है ये पाँव इज फुट, और ये सिंधी में पैर कहलाता है। तो ये पैर जो को आहे रेपे शुरू, उर्दू में आखिरी जो हर्फ है वो साकिन होता है, लेकिन सिंधी में रेपे शुरू आता है, पेर, पे ये पे रे पे शुरू पेर। तो ये पेर इज पाओ, पाओ इज वाहिद इन सिंधी। अगर वाहिद का हम जिक्र करें तो ये वाहिद पाओ आएगा सिंधी में पेर, ठीक है, पेर इज पाओ वाहिद इन सिंधी। और अगर इसका हम प्लूरल करेंगे, अगर दो पाओ का जिक्र करेंगे या बहुत सारे पाओ का जिक्र करेंगे तो ये हो जाएगा पेर, ठीक है। सिंगुलर कैसे आया, सिंगुलर आया पे ये पे रे पे शुरू पेर, इस पाँव वाहिद फुट और उसकी जमा, जिस तरह से टूथ की जमा टीथ हुई उसी तरह से फुट की जमा फीट हुई। जैसे कि मैंने कहा कि अपने जौहर में ये मुजक्कर है तो आखिरी लफ्ज़ पेश आया तो उसकी जमा बनाना आसान है, उसको पेश को हटाकर आपने जबर लगा ली तो वो बन जाएगा पेर यानी पाँव जमा की सूरत में, पैर जमा की सूरत में। तो पाँव इज जमा फीट इन सिंधी, पे ये पे रे जबर र पेर इज जमा इन सिंधी, पाओ पेर इज वाहिद पाओ एंड पेर इज जमा पाओ। शायद इस तरह से यू हैड अ क्वेश्चन, यस सर, ये मतलब हमारी ए जो चार्ट हमने पढ़ी थी उसका हिस्सा उसमें हुआ ना? आएगा, जी हाँ, इससे पहले वाला चार्ट कैसा, पे ये पे, ठीक ठीक है सर, है। इसमें जबर गलती से थी जो मैंने हटा दी, तो ये पे ये पे जी है, सर, ठीक, पायर नहीं है, ये पेर है, पेर इज पे ये पे, ओके सर, रे पे शुरू वाहिद और रे जबर र पेर यानी जमा, राइट। ओके ओके सर, जी, थैंक यू। वेलकम। और फिर उंगली, उंगली जिस तरह से उर्दू में अपने जौहर में मौनस, सिंधी में भी अपने जौहर में मौनस, मेरी उंगली मुंजी आंगुल, ठीक है। ये समझना जरूरी है जमा वाहिद बनाने के उसूल के लिए, वैसे वैसे जानना जरूरी नहीं है, लेकिन जमा वाहिद या फिर इसकी ट्रांसलेशन में जब कभी आप कहेंगे कि मुंजी मेरी उंगली में दर्द है तो आप मुंजो आंगुर नहीं कहेंगे, मुंजी आंगुर में सूर आए। तो इसलिए जमा वाहिद जानना जरूरी है, हर शहर हर जगह हर इलाके हर उज्व का नाम जमा वो मौनस है या मुजक्कर है अपने जोहर में, ये जानना जरूरी है। इवन जो बेजान चीजें हैं
बेजान चीजें जो कमरे में रखी हैं, कुर्सी टेबल सोफा कालीन, ये तमाम चीजें जो हैं वो आपको पता है एनर्जी सेवर, ट्यूबलाइट, ट्यूबलाइट अपने जोर में मॉडर्नस है, एनर्जी सेवर अपने जोर में मुजक्कर है, टूट गया टूट गई नहीं कहेंगे एनर्जी सेवर, ट्यूबलाइट जल गई कहेंगे, ठीक है। तो हर चीज अपने जोर में मुजक्कर मॉडर्नस है, कुर्सी टूट गई कुर्सी टूट गया नहीं कहेंगे, ग्लास टूट गया कहेंगे, ग्लास टूट गई नहीं कहेंगे, थर्मस टूट गया, ओवन खराब हो गया, कुकर खराब हो गया, खराब हो गई नहीं। तो हर लफ्ज आप देखेंगे अपने जोर में मुजक्कर है या मोनस है। पूरा कमरा साफ करो, पूरा हॉल साफ करो, पूरी बैल्कोनी साफ करो, पूरी बैल्कोनी, पूरा कमरा, पूरा हॉल, पूरा लाउंज, हर चीज अपने जोर में मुजक्कर है, मोनस है। इवन काम भी, काम भी जो है, नींद, इतनी नींद, मेरी नींद खराब कर दी, मेरा नींद खराब कर दिया नहीं, यानी नींद एक काम है, फेल है, वो भी अपने जोर में मुजक्कर है, मोनस, ठीक है। रत जगा, जागना, ये अपने जोर में मुजक्कर है, यार मुझे इतना रत जगा, इतनी रत जगा नहीं कहेंगे। तो देखें हर चीज में मुजक्कर मोनस है, तो आजाम तो है ही, और ये जाना इसलिए जरूरी है कि उसकी जमा वाहिद बनाने में आसानी होती है। आंगुर, उंगली, आंगुर, अंगुष्ट, अंगुष्ट फारसी में उसको कहते हैं अंगुष्ट बदहा, यानी मुंह में उंगली आ जाना, हैरत में जो जो उंगली आ जाती है, अगर दांतों में आ जाती है अंगुष्ट बदंदा, और अगर मुंह में उंगली आ जाए तो अंगुष्ट बदहा या अंगुष्ट बदहन, दहन मुंह को कहते हैं, गुंचा दहन कल बता चुका हूँ, ये फारसी है, कभी फारसी का भी कोर्स करेंगे, राइट। तो अंगुष्ट बदंदा यानी दांतों में उंगली आ जाना, सिंधी में चौदह डंदे आंगने उची हो जाना, मीन्स हैरत की इंतहा। आजकल तो कोई दांतों में उंगली दबाकर नहीं आराम होता, लेकिन हैरत की इंतहा है, कहा जाता है, मुहावरतन कहा जाता है। मुहावरा का मतलब यह है, मुहावरे में जरूरी नहीं कि वो अमलन हो रहा हो, लेकिन वो चीज जो है इशारा करती है उसकी तरफ। अंगुष्ट बदंदा, बंदान कहते हैं दांतों को, बदंदा यानी दांतों के दरमियान उंगली का फंस जाना। तो आंगुर इज उंगली, फिंगर, वाहिद, अलिफ मद आ, नी पेश नू, रे पेश रे, आंगुर अलिफ मद आ, ये पेश नू, रे पेश रे, आंगुर, ये मोनस है, मोनस है तो उस पर वही ये वा नून वाला, नून गुना वाला जो फार्मूला वो अप्लाई होगा इसको जमा करने के लिए। आंगरियू, उंगलियां, जब ज्यादा होती हैं उंगलियां, लियां, ये जहां देख कर अपनी चाल, आंगरियू, आंगरियू यानी हद तक करायू, आंगरियू वही कप जी कहा है शाब्द लदी बिटाई, सिर ढूंढ्या धड़ मलहा, धड़ ढूंढ्या सिर ना है, हथ करायू आंगरियू, हथ हाथ, करायू कलाई, कलाइया, आंगरियू उंगलियां, वही कप जी कहा है, यानी वो सारी कट मिट गई। वो एक मखसूस कैफियत है, उस बैत के तर्जमे या उसके वजाहत पर नहीं जाते, फिल वक्त हम फोकस करते हैं पार्ट्स ऑफ बॉडी पर। आंगरियू अलिफ मदा, ये पेश मु, रे पेश रे, जे रे, आंगुरे यूं, ये वा नून गुना पेश यूं, आंगेरियूं जमा उंगलियां, फिंगर्स, यहाँ पर फिंगर्स आना चाहिए, जो गलती जहां पर नजर आए वो वहीं पर ही देन एंड देयर करेक्ट हो जानी चाहिए, वरना फिर वो रह जाती है, ये मेरा तजुर्बा है। तो इसको देन एंड देयर करेक्ट करते हैं, तो दिस इज फिंगर्स, ठीक है, फिंगर्स, फिंगर चिप्स भी होती हैं लेकिन यहाँ पर फिंगर्स का जिक्र हो रहा है। आंगरियूं, तो आंगर इज वाहिद, अपने जोर में मोनस उंगली, आंगरियूं अपने जोर में मोनस, और उसका जो प्लूरल होगा वो आंगरियूं बन जाएगा। इसी तरह से टांग, टांग, एक तो आप अलिफ काट दें इसका सिंपल, और गाफ पर जबर लगा दें तो ये बन जाएगा टंग, जो मैंने सेकंड लिखा है, ये भी सही है, सिंधी में टंग भी कहा जाता है, टंग, टे नून गुना जबर टंग, गाफ जबर ग टंग, ठीक है। अगर इस पर जबर नहीं है तो उसकी वजाहत के लिए जबर है लेकिन नजर नहीं आ रही। और इसी तरह से जंग, एक और लफ्ज है जंग है, इसमें भी जबर है लेकिन वो नजर नहीं आ रही। चले जनाब, तो ये है टंग या जंग है, इसका फॉन्ट चेंज कर लेते हैं, हो सकता है कि ये आपको नजर आ जाए, ये कर लेते हैं, इसमें आपको ये नजर आ जाएगा, और इसका थोड़ा सा फॉन्ट साइज भी कम कर देते हैं ताकि आपको ये जेर जबर नजर आ जाए। तो ये है टंग या जंग, इसको ऊपर कर लेते हैं ताकि ये उर्दू वाला भी नजर आता रहे और आप आसानी से देख सके इसको। तो ये है टंग, ठीक है, जंग,
जंग है, ये नून गुना, ये नून गुना है, ये नून गुना जबर जंग, घे जबर घ, जंग इज ऑल्सो टांग वाहिद, टे नून गुन्ना जबर टंग, गा जबर ग, टंग उर्दू में, इंग्लिश में टंग तो जुबान का आ जाता है लेकिन सिंधी में टंग इज टांग, ठीक है, टांग इज वाहिद, लेग इज कॉल्ड जंग और टंग, अपने जोहर में मोनस, अपने जोहर में मोनस, सिंधी में भी उर्दू में भी, मेरी टांग, मेरी टांग, मुंजी जंग, मुंजी टंग, अपनी टांग मतलब अड़ाओ, ये फिर मुहावरा आ गया, ठीक है, अपनी टांग, अपना टांग नहीं, अपनी टांग मतलब अड़ाओ, तो टांग जो है वो सिंधी और उर्दू दोनों में मोनस है, तो वाव नून वाला इसमें फॉर्मूला ही इस्तेमाल होगा इसको जमा करने के लिए, जंघू या टंगू, जंघू या टंगू, टांगे विल बी टंगू या जंघू, ये नून गुना जबर जंग, घे वा नून गुना पेश घू जंघू, इसी तरह से टंगू यानी ये दोनों इस्तेमाल हो सकते हैं, ऑब्लिक का मतलब ये कि दोनों दुरुस्त हैं, टे नून गुना जबर टंग, गाफ वा नून गुना पेश घू टंगू जंघू या टंगू इज जमा ऑफ टांगे, जमा लेग्स, अपने जोहर में मोनस, क्या क्या पढ़ा हमने, रिवाइज कर लेते हैं आज के इन आजा को जो पार्ट्स ऑफ बॉडी आज पढ़े हैं, सेकंड पार्ट में वी स्टार्टेड फ्रॉम जुबान टंग बट दैट इज जिभ, याद रहे कि सिंधी में जुबान भी कहा जाता है, पंहिंजी जुबान बाहर कढ, तुंहिंजी जुबान ॾाढी थी हले, तुंहिंजी जुबान ॾाढी तेज़ थी हले, तुंहिंजी जुबान कैंची वांगुरु थी हले, तुम्हारी जुबान कैंची की तरह चल रही है, मुहावरा भी इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है, जुबान से बहुत सारे मुहावरे हैं, बहुत सारे मुहावरे हैं, जुबान मत खुलवाना, मेरी जुबान मत खुलवाना, मुंहिंजी जुबान मत न खोल रहा है, तो इसी तरह से जिभ, जिभ, जुबान दराजी अच्छी नहीं है, ये तमाम मुहावरे हैं, हर लफ्ज से मुहावरे हैं, आंख से कम एक दर्जन मुहावरे हैं, कम अज कम, अख आली थियण, अख लगण, अख ॾेखारण, अख भिजण, अखियूं अखियुनि सां मिलण, अख हणण, ये बहुत सारे मुहावरे हैं, आंख लगाना, आंख का लग जाना, आंख दिखाना, आंख नम होना, आंखों का आंखों से मिलना, आंख झुकाना, तो ये तमाम मुहावरे हैं, ठीक है, इसी तरह से हर बहुत सारे आजा के साथ जो है वो मथो हणण, सर सरबारी करना, मथो हणण, मथो टकराण, मथो मारण, मथा गडे विहण, आज वो तमाम सर ने वो सर मिला के बैठे हुए हैं और देखते हैं कि हुकूमत साजी कौन कर रहा है, तो हर उज्व के साथ कुछ मुहावरे भी हैं और वो आना भी जरूरी है आपको, और सिंधी और उर्दू में तकरीबन वही मुहावरे हैं कि जो ट्रांसलेट होते रहते हैं, तो पहला हमने पढ़ा जिब है, ये जर जिब है, जबर है, जिब है जुबान, टंग अपने जौहर में मोनस, ठीक है, बाह फिर अपने जौहर में मोनस, उर्दू में मुजक्कर है, बाजू मेरा बाजू, सिंधी में मुंजी बाह, बे अलिफ नून गुन्ना जबर बाह, हे नून गुन्ना जबर है बाह, ठीक है, बाह का एक बहुत बड़ा मुहावरा इस्तेमाल होता है, बाह घुरण यानी रिश्ता मांगना, किसी का रिश्ता मांगना, असा उन्हें बाह घुरिया है, सिंधी में कहा जाता है, उर्दू में भी है ना, क्या मैं तुम्हारा, उर्दू में यह है कि मैं तुम्हारा हाथ मांगने आऊंगा, ठीक है, उर्दू में हाथ मांगना, सिंधी में है बाह घुरण, बाह झलण, तो ये बाह घुरण यानी असा उनके बाह घुरिया है, मीन्स वो न्याणी को या बेटी को बाजू से तशबीह देते हैं कि हमने उनसे उनका बाजू मांगा है, सिंधी उर्दू में कहते हैं कि हाथ मांगना, उन्होंने हाथ मांगा है, तो ये मुहावरा है, यानी ये आजा से रिलेटेड जो मुहावरे हैं उनका पता होना चाहिए कि उनके मायने क्या है, तो बाह इस बाजू, वाहिद अपने जोहर में मोनस, उर्दू में मुज़क्कर, सिंधी में मोनस, बाहू इज जमा ऑफ बाजू, बाजू आर्म्स इज बाहू, ठूंठ इज कोहनी, वाहिद, वाहिद कोहनी, ठूंठ अपने जोहर में मोनस, ठीक है, एल्बो, एल्बोस कोनिया इज ठूंठियों जमा में, उसके बाद है हथ, हथ इज हाथ, हैंड वाहिद, और फिर जमा में इसको हथ है यानी जमा में हाथ, हैंड्स, बहुत सारे हाथ होते हैं, अब इसमें भी बहुत सारे मुहावरे, मेरे साथ हाथ हो गया, मेरे साथ हाथ हो गया मीन्स मेरे साथ बड़ा मतलब धोखा हो गया, यानी किसी ने जो है वो मुझे सिचुएशन कुछ दिखाई और फिर मेरे साथ कार्रवाई कुछ और हो गई, यार मेरे साथ तो हाथ हो गया, तो इसको कहते हैं मुहावरे में इसका इस्तेमाल, हाथ दिखाना, 2.5 किलो का हाथ, डायलॉग है मशहूर, तो हाथ, हाथ पड़ जाना यार उसको, मेरा हाथ नहीं पड़ा, उसका हाथ भारी होना, हाथ उसका बड़ा भारी हाथ, भारी हाथ का मतलब ये नहीं कि वो उससे थप्पड़ मारा, अब भारी हाथ का मतलब ये है कि भाई उसका या जेरदस्त या जबरदस्त या उसका हाथ जो है वो बड़े भारी हाथ वाला है, उसका मतलब ये कि उसकी
बहुत जान पहचान है। तो हथर इस जमा अपने जोहर में मुजक्कर, मुजोथर, राइट, मुजक्कर है, मोनस नहीं है। हथु इज वाहिद सिंगुलर हाथ, हथर इज जमा प्लूरल हाथ। इसी तरह से पैर, पेर, पीर इस पाँव, वाहिद फुट यानी एक पाँव, पेर उसकी जमा है पेर, अपने जोहर में मुजक्कर है। उर्दू में भी सिंधी में पेर इज जमा ऑफ पाँव मीन्स फीट। उसके बाद है आंगुर, आंगुर आंगुर अपने जोहर में मोनस, आंगुर इज उंगली, वाहिद फिंगर और आंगिरियूं यानी उंगलियां जमा में फिंगर्स उंगलियां। उसके बाद जंघर या टंगर यानी टांग, वाहिद और लेग, लेग कहा जाता है उसको इंग्लिश में, और जमा में जंघू या टंगू यानी टांगे जमा में, तो इसको जंघू या टंगू कहा जाता है सिंधी में जमा। एनी क्वेश्चंस अबाउट पार्ट्स ऑफ बॉडी, एनी क्वेश्चंस अबाउट द सेकंड स्टेज ऑफ द टेबल, एनी क्वेश्चंस अबाउट उससे पहले जो हमने वर्ड ऑफ द डे और सेंटेंस ऑफ द डे किया, एनी क्वेश्चंस फ्रॉम योर साइड? थिंक अबाउट इट, थिंक अबाउट इट। इफ यू हैव क्वेश्चन यू कैन आस्क, इफ यू हैव एनी कमेंट यू कैन आस्क, इफ यू हैव एनी वर्ड्स रिलेटेड टू द आई वाला चार्ट यू कैन ऐड। Nobody? I hope you understood everything. चलिए जनाब, तो आज का जो लेक्चर है वहीं पर अख्तिताम पज़ीर होता है। I hope you all are clear about everything. Any questions? जलील साहब कोई questions? I hope sir, thank you very much. आपने बड़ी डिटेल में हमें समझाया है और इससे हमारी कुछ चीजों में अदरवाइज भी नॉलेज बेहतर हो रही है सर, के आखिर में जैसे कैफ अगर लगा दिया, काफ ये जबर और जी, फे जी, तो कैफ की हमें कैफियत की तरह डिटेल पता लगी, तो काफी सर बेहतर है, कोई ऐसा क्वेश्चन अभी नहीं। थैंक यू वेरी मच। एनी क्वेश्चंस रिजवान खान? रिजवान खान साहब एनी क्वेश्चन? कई गाल समझ में ना आई है। अफरोज साहब एनी क्वेश्चंस? समझे मैं अच्छी हो सब कुछ? जी जी सर। थैंक यू अफरोज साहब एनी क्वेश्चंस? मावा शेजाज साहब एनी क्वेश्चंस? ये मैं उनसे पूछ रहा हूँ कि शायद उनके पास कोई क्वेश्चंस हो। एनी क्वेश्चंस? क्लियर, एवरीथिंग क्लियर? यस सर। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, टू सी यू ऑन मंडे इंशाल्लाह 5 PM एज पर पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम। तब तक दिस इज यासिर काजी साइनिंग ऑफ फ्रॉम क्लास नंबर 39 ऑफ सिंधी लैंग्वेज लर्निंग कोर्स ऑनलाइन। तो टेक केयर, गुड बाय, अल्लाह हाफिज़। दिल्ली गुजरात जुदाई करें ना, सदाएंगे जेरा पे देना खैर, अल्लाह निगहबान।